بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الكريم وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين معزز خواتین و حضرات سارے ٹی وی چینل کے منتظمین اور ہمارے محترم مہمان خصوصی کو ہمارا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اس سال الملتقی رمضانی جو 12ویں سال میں ہے جولائی 12 سے ہز ہائنس شیخ احمد بن محمد بن راشد آل مکتوم حفظہ اللہ چیئرمین محمد بن راشد آل مکتوم فاؤنڈیشن کی سرپرستی میں دبئی ڈپارٹمنٹ آف ٹورزم اینڈ کامرس مارکیٹنگ کی طرف سے منظم کیا جا رہا ہے ہم اپنا شکریہ ہمارے سپانسرز کا تہے دل سے ادا کرتے ہیں ہمارے گولڈ سپانسرز المکتب فار کلچر اینڈ میڈیا کیمل ملک اینڈ پروڈکٹس کیملیشیس المدمار میگزین اور ہمارے المکتب فار کلچر اینڈ میڈیا سعید محمد النابودہ گروپ اور دبئی الیکٹریسٹی واٹر اتھارٹی ہمارے گولڈ سپانسرز ہمارے سلور سپانسرز ہیں ڈی پی ورلڈ ایمریٹس انڈسٹری فار کیمل اینڈ پروڈکٹس کیملیشیس المدمار میگزین ہمارے برانز سپانسرز دبئی کسٹمز تمانی ہوٹل مرینا اوقاف اینڈ مائنر افیئرز فاؤنڈیشن ہمارے میڈیا سپانسرز سما دبئی آڈینس کے لیے ہر روز آج بھی ہر روز کی طرح انعامات ہیں ایک عمرہ ٹرپ ایک سیمسنگ S4 اور ایک آئی پیڈ دونوں عورتوں اور آدمیوں کے خواتین اور حضرات کے درمیان ہے ہمارا ایک کیوسک لگایا گیا ہے کندائی اور ایک ہیلتھ اویئرنیس کیوسک جس سے ڈائبٹیز بلڈ پریشر وغیرہ کے فری ٹیسٹ بھی کر سکتے ہیں عربی میں جو 22 اور 23 تاریخ کو لیکچرز ہوں گے ان کا ترجمہ انشاءاللہ انگریزی میں ساتھ ساتھ ہوگا اور لوگوں کو اور بھی انعامات جیتنے کے چانس ہیں اس سے پہلے کہ میں آج کے محترم عزیز شیخ توصیف الرحمن کا انٹروڈکشن کروں ہم ایک خطیب الامہ ایک پروگرام ہے جس میں ہمارے ایک خطیب آئیں گے چھوٹے اور انشاءاللہ چھوٹا سا خطبہ دیں گے السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد موضوع خطبتنا اليوم موضوع مهم للغاية ألا وهو حسن الخلق الذي ينبغي أن يتحلى به كل مسلم ربما نتساءل يا إخواني ما المقصود بحسن الخلق يجيبنا نبينا المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه حسن الخلق أي حسن الخلق مع الله وحسن الخلق مع عباد الله فأما حسن الخلق مع الله فأن تتلقى أحكامه الشرعية بالرضا والتسليم وأن لا يكون في نفسك حرجا منها
فإذا أمرك بالصلاة والصيام والزكاة وغيرها فإنك تقابل هذا بصدر المجرح. فأما حسن الخلق مع الناس فهو كف الأذى والصبر على سوء المعاملة وطلاقة الوجه وغيره. ولنا في رسول الله قدوة، حيث كان النبي عليه الصلاة والسلام أحسن الناس خلقا وأكرمهم وأتقاهم. قال تعالى مادحنا المصطفى صلى الله عليه وسلم: وإنك لعن خلق عظيم. قال عائشة رضي الله عنها عندما سئلت عن خلق النبي عليه الصلاة والسلام قالت: كان خلقه القرآن. اللهم عنا عن ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، لا تجعلنا عن ذكرك من الغافلين. اللهم لا تدع لنا ذنبنا لغفرته، ولا همنا لفرجته، ولا مريضنا لشفيته. اللهم أهدنا لأحسن الأعمال، فإنه لا يهدي الأحسن إلا أنت. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا. هماري فيوتشر شيخ محمد يوسف ما شاء الله. فضيلة الشيخ توصيف الرحمن رشيدي حفظه الله، مختلف فرقوں اور عقائد کے لوگوں کو اسلام کا پیغام اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور ان کی تعلیمات جو مسلمانوں کی زندگی میں شامل ہیں، اس کے حوالے سے انشاءاللہ آج درس دیں گے. شیخ توصیف الرحمن نے اپنی پوری زندگی قرآن و حدیث کی اصل تعلیم و ترویج کے لیے وقف کر دی ہیں، اور اس وقت ریاض کے اسلامی مرکز برائے دعوت و ارشاد کے ساتھ منسلک ہیں. میں ریکویسٹ کرتا ہوں شیخ توصیف الرحمن ہمارے ساتھ، جو آج ہمارے لیے انشاءاللہ سٹیج پہ آ کے ہمیں فائدہ پہنچائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد للہ
نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد एक बाशऊर इंसान आज दुनिया पे निगाह डालता है तो इंसानियत जुल्म की चक्की में पिसती हुई नजर आती है। इंसानियत गमों और दुखों के नीचे दबी हुई नजर आती है। इंसानियत जिल्लत और जहालत की दलदल में गिरी हुई नजर आती है। मसाइब परेशानियां गम दुख सिया अंधेरों की तरह इंसानों को अपने दामन में छुपा चुके हैं। कहीं कत्लो गारत का बाजार गर्म है। एक इंसान उसका खून शायद पानी से ज्यादा सस्ता हो चुका है। जंग जिदाल ने इंसानों को ऐसे गहरे जख्म दिए हैं जो भरते हुए नजर नहीं आते। अखलाकियात देखने को नहीं मिलती। ऐसी अय्याम के अंदर बाशऊर मुसलमान सोचने पे मजबूर होता है इन तमाम बातों का हल क्या है, इन तमाम मुसीबतों से निकलने की राह कौन सी है, कैसे इस मसाइब से निकला जाए, किस तरह दोबारा इज्जत की राह के राही बने जाए, क्योंकि इंसान खुद इंसानियत को भुला चुका है। अगर ये कहा जाए तो शायद गलत ना हो कि आज के दौर का रोशन ख्याल इंसान जुल्म और सितम के अंदर कुफारे मक्का को मात दे चुका है। कुफारे मक्का जो बुतों के पुजारी थे, जो पत्थरों के सामने सजदा रेज थे, जो अपने हाथ से मूर्तियां बनाकर उनके सामने माथा टेका करते थे, उनको अपने लिए मुश्किल कुशा और हाजत रवा समझते थे, आज तालीम का नाम लेने वाला, इल्म से वाबस्ता होने का दावा करने वाला उसकी जिंदगी पे निगाह दौड़ाएं, वो भी मुर्दों की कब्रों के सामने माथा टेकते हुए नजर आता है। वो भी इस दुनिया को छोड़कर जाने वालों, जब वो दुनिया को छोड़कर गए इतने मजबूर कि ना तो अपनी तहारत कर सके, ना अपना गुसल कर सके, ना अपने कपड़े उतार सके, ना अपना जनाजा पढ़ सके, ना चलकर कब्रिस्तान तक जा सके, ना कब्र में उतर सके। ये अकलमंद इंसान इस डेड बॉडी को, इस मुर्दे को जमीन में दफन करने के बाद समझता है कि जो कुछ मिलता है बाबा की कब्र से मिलता है। क्या ये कुफारे मक्का की राह का राही नहीं बन चुका? कुफारे मक्का के दौर की तरफ अगर नजर दौड़ाएं, वहां बच्चियों को जिंदा दरगोर कर दिया जाता था। मानता हूं उस दौर के इंसान का जुल्म, मानता हूं वो बच्चियों को जिंदा दरगोर कर देते थे। आज का इंसान क्या माँ के पेट में पता लग जाने पर कि ये बेटी है और तीन बेटियां पहले पैदा हो चुकी हैं, माँ के पेट में खुफिया कत्ल नहीं करता? क्या आज के दौर का इंसान तीन बेटियां हो जाने पे, चार बेटियां हो जाने पे अपनी बेटी को ये धमकी लगा करके अगली दफा मुझे बेटा चाहिए, अगर बेटा ना मिला तो तलाक मिल जाएगी, उस हंसते बसते घर को उजाड़ नहीं देता? उस दौर में अगर जुल्म की कहानियां चलती थी, जंगो जिदाल का दौर दौरा होता था, तो क्या आज हंसते भरते मुल्कों को आने वाहिद के अंदर खंडरात में तब्दील नहीं कर दिया जाता? निजात क्या है? आइए उस दौर की तरफ देखें। उस दौर में निजात कौन था, वो कौन थी, वो कौन सी शख्सियत थी जो आई इज्जत के डाकू इज्जत के मुहाफिज बन गए? वो कौन थे जिन्होंने औरत को दलदल से जिल्लत की निकाल कर इज्जत का ताज वकार पहनाया था? वो कौन थे, वो कौन थे
जिसने औरत को बेटी बहन बीवी और माँ के प्यारे अलकाबात से नवाजा था। वो कौन थे जिन्होंने डाकुओं को रहनुमा और रहबर बनाया था? वो कौन थे जिनके साया आफत में जब इंसानियत आई थी ये इंसान चलता जमीन पे था, मुस्तफा आकर पूछते थे बिलाल क्या करते हो, अमल क्या है प्यारे हबीब, बात क्या है? कहा जन्नत में चल रहा था बिलाल, तू जमीन पे चल रहा था, तेरी जूतियों की आवाज मुझे जन्नत में आ रही थी। वो कौन थे जिन्होंने इंसानियत को इंसानियत सिखाई थी, रहमत का पैगाम दिया था, इज्जत का पैगाम दिया था? उनका नाम है नामी इस्मे ग्रामी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो आमना के लाल थे, वो अब्दुल्लाह के लखते जिगर थे, वो अब्दुल मुतलिब के पोते थे, वो फातिमा के बाबा थे, वो आयशा के शोहर थे, वो हसन हुसैन के नाना थे, वो थे जिनको अल्लाह ने हमारे लिए इनाम बनाकर भेजा था। आज फिर जरूरत है लोगों, आज फिर जरूरत है, आज इंसानियत मोहताज है कि इस इंसानियत को फिर याद करवाया जाए मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिया हुआ सबक। इनको इज्जत की राह का राही बनाना है तो इनको मुहम्मद करीम अलैहि सलातु वसलाम के पीछे चलाना पड़ेगा। ये ऐसे दरिंदे बन चुके हैं, जिना मानता हूं मक्के के वासियों के अंदर बहुत था। सही बुखारी की रिवायत के मुताबिक कोठों पे स्याह अलम नजर आते थे, देखने वाला उन स्याह झंडों को देखकर पहचान लिया करता था मेरी हाजत कहां पूरी होगी। ये जुल्म तो था, लेकिन क्या आज हमारे मुल्कों की गलियों के अंदर जुल्म की ये कहानी नहीं चलती कि 5 साल बच्ची से 6 साल बच्ची से इज्तमाई ज्यादती करके उस मासूमा को फिर कत्ल भी कर दिया जाता है? आज इंसानियत वहशियत के इस दर्जे पर पहुंच चुकी है तो जरूरत है इनको लाइए इंसानियत के रहबर, इंसानियत के रहनुमा, इंसानियत के कायद, इंसानियत के सरदार, इंसानियत को इंसानियत सिखाने वाले मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात से मुतारिफ करवाया जाए, इनको वो पैगाम दिया जाए जो रहमत का पैगाम प्यारे हबीब अलैहि सलातु वसलाम लेकर आए, उस किरण का नूर दिया जाए, उस सूरज की रोशनी से इनको चमकाया जाए, उस गुलिस्तान के प्यारे फूलों को सुलगाया जाए जो प्यारे हबीब अलैहि सलातु वस्सलाम ने मक्के की वादी के अंदर महकाए थे। वो नूर जो कुफर के जुल्मत कदे के अंदर ईमान का, मोहब्बत का, मालिक की तरफ से दी हुई रहमत का नूर लेकर आए, फिर दुनिया के अंदर जुल्मत कदे मिट गए, फिर हर तरफ नूर फैला, हर तरफ इज्जत का दौर दौरा हुआ। आइए प्यारे हबीब मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकात का तारुफ अल्लाह की किताब से प्यारे हबीब की प्यारी अहदीस से सुनते हैं। वो प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सही बुखारी में है। हमारे प्यारे हबीब का नाम सुनिए। आज दुनिया बड़े लोगों का तआरुफ करवाती है, ये हमारे हजरत हैं, ये हमारे मुर्शिद हैं, ये हमारे पीर बाबा हैं, ये हमारे इमाम आजम हैं, ये हमारे शेख आजम हैं। हम कहते हैं हम सब का एहतराम करते हैं, बुजुर्गों का एहतराम करते हैं, औलिया का एहतराम करते हैं, शेख व मुर्शिद का एहतराम करते हैं, सब का एहतराम एहतराम मोहम्मद के बाद करते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे प्यारे नबी का नाम आए तो मोहब्बत से कहें सल्लल्लाहु, आपका नुकसान नहीं होगा फायदा होगा। आप एक मर्तबा कहोगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह आप पे अपनी 10 रहमतों का नज़ूल फरमा देगा। बखील है वो इंसान जो मुस्तफा अलैहि सलातु वसलाम का मुबारक नाम सुनता है, जिसके पर्दा समाअत से मुहम्मद टकराता है और उसकी जुबान से सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तराना नहीं गूंजता। सही मुस्लिम में है प्यारे हबीब अलैहि सलातु वसलाम ने फरमाया अना मुहम्मद व अना अहमद व अना अल माही अल्लज़ी युम्हा बी अल कुफ्र व अना अल हाशिर अल्लज़ी युहशरु अन्नास अला अक़बी व अना अल आक़िब व अल आक़िब अल्लज़ी लैसा बअदहु नबी। प्यारे हबीब का तआरुफ, इमाम कायनात का तआरुफ, इमाम आज़म का तआरुफ, मुझे कहने दीजिए क़ायद आज़म का तआरुफ, कायनात में मोहम्मद से प्यारा न कोई पैदा हुआ है न होगा, न कयामत की दीवारों तक हो सकता है। लोग कहते हैं किसी न किसी को पकड़ना जरूरी है, किसी न किसी सिलसिले में आना जरूरी है। हम कहते हैं आपकी बात को सर आंखों पर रखते हैं, किसी न किसी को पकड़ना जरूरी है और हमने उसको पकड़ा है जिसको बिलाल ने पकड़ा था, नामे नामी इस्मे ग्रामी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे हबीब फरमाते हैं, मैं मोहम्मद, माना क्या है, तारीफ किया हुआ, मैं अहमद हूँ, बहुत ज्यादा हमद करने वाला, मैं माही हूँ जिसके जरिए अल्लाह ने कुफर को मिटा दिया, मैं हाशिर हूँ जिसके बाद सारे लोग कब्रों से निकल कर आएंगे, मैं आकिब हूँ आखिर में आने वाला, आकिब वो होता है जिसके बाद फिर कोई और नबी नहीं है, आखिरी नबी, आखिरी नबी, इमामुल अंबिया, सरदार अंबिया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सही मुस्लिम में ये रिवायत मौजूद है, सुनिए, सैयदना अबू मूसा से रिवायत है, फरमाते हैं प्यारे हबीब अलैहि सलातु वस्सलाम ने कई नाम बयान किए अपने और फरमाया मेरा नामों में से एक नाम नबी तौबा भी है, नबी रहमा भी है। एक शख्स आए आकर कहने लगे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझसे गुनाह हो गया, मुझ पे हद कायम कीजिए। प्यारे हबीब ने नमाज अदा की और नमाज पढ़ने के बाद पूछा, वो साहिब कहाँ है जो कह रहे थे मुझ पे हद कायम कीजिए, वो खड़े हो गए। आपने फरमाया, तूने हमारे पीछे नमाज पढ़ी है, अल्लाह ने तेरे गुनाह को माफ कर दिया है। प्यारे हबीब के हाथ पे तौबा कबूल की जाती, गुनाह अल्लाह माफ कर देता है। एक शख्स आए और कहने लगे, मैं बैत करना चाहता हूँ। आपने अपना दस्ते मुबारक को बढ़ाया, उस शख्स ने अपने हाथ को पीछे कर लिया। प्यारे हबीब पूछते हैं, हाथ को पीछे क्यों किया? कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे अपने गुनाह याद आ गए और उन गुनाहों में एक बहुत बड़ा गुनाह मेरा ये है कि मैंने अपनी कई बेटियों को जिंदा अपने हाथ से जमीन के अंदर दफन किया है। अपनी आखिरी बेटी का किस्सा सुनाते हुए जब अपने सर को उठाता है, मुस्तफा के प्यारे मुखड़े को तकता है तो देखता है मुस्तफा की आंखों से आंसू मोतियों की तरह गिर रहे। और प्यारे हबीब फरमा रहे, जो शख्स इस्लाम ले आता है, प्यारे हबीब के हाथ पे आकर बैत कर लेता है, अल्लाह उसकी जिंदगी भर के गुनाहों को माफ फरमा देता है। प्यारे हबीब नबी और रहमा है, बशीर और नजीर भी मेरे मुस्तफा के नाम है, मेरे प्यारे हबीब के नाम है, मेरे प्यारे रहबर और कायद के नाम है, मेरे प्यारे आका के नाम है। कुरान हकीम में मालिक फरमाता है, वमा अरसलनाका इल्ला काफतन लिन्नास बशीरन व नजीरा। اے پیارے حبیب محمد کریم فداہ ابی و امی صلی اللہ علیہ وسلم، مالک آپ کو خطاب کر کے کہہ رہا ہے، پیارے نبی ہم نے پوری انسانیت کی طرف آپ کو خوشخبری دینے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے۔ پیارے حبیب کے پیارے ناموں میں سے آپ کی پیاری کنیت ابو القاسم، آپ کا چہرہ مصطفیٰ کا مکھڑا چاند سے زیادہ حسین، ترمذی میں سیدنا جابر سے روایت ہے، فرماتے ہیں میں نے پیارے حبیب کو دیکھا، پیارے مصطفیٰ کو دیکھا، آمنہ کے لال کو دیکھا، مسجد رسول میں بیٹھے ہوئے آپ نے سرخ جوڑا پہنا ہوا، آسمان پہ چودھویں کا چاند چمک رہا، میری نگاہ اس آسمان کے چاند پہ پڑی، پھر میری نگاہ پلٹ کے عائشہ کے چاند پہ پڑی، مدینے کے چاند پہ پڑی، نگاہ واپس گئی، پھر میں نے آسمان کے چاند کو دیکھا، پھر مدینے کے چاند کو دیکھا، بالآخر میری زبان پکار اٹھی، محمد کا مقابلہ چاند کے ساتھ یہ بھی کوئی انصاف ہے؟ چاند کے منہ پہ چھائیاں، محمد کا چہرہ صاف ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ چاند کو اللہ نے وہ حسن نہیں دیا جو آمنہ کے لال کو حسن دیا، جو محمد کریم کو حسن دیا، پیارے حبیب علیہ السلام کا مکھڑا، آپ کا پیارا چہرہ چاند سے زیادہ حسین۔ صحیح بخاری میں سیدنا کعب بن مالک سے روایت ہے، فرماتے ہیں پیارے حبیب جب مسکراتے، پیارے حبیب جب خوش ہوتے، آپ کا چہرہ ایسے چمکتا جیسے وہ چاند کا ٹکڑا ہو۔ صحیح بخاری میں سیدنا ابو جحیفہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں میں نے پیارے حبیب کا دست مبارک تھاما، پیارے نبی کے ہاتھوں کو، اپنے مبارک ہاتھوں کو، پیارے مصطفیٰ کے پیارے ہاتھوں کو میں نے اپنے ہاتھ میں لیا، پیارے نبی کا ہاتھ برف سے زیادہ ٹھنڈا تھا اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ ریشم سے زیادہ نرم تھا۔ مبارک ہو تمہیں جو مصطفیٰ کا کلمہ پڑھ کے پیارے حبیب کی امت میں آیا، مجھے کہنے دیجیے، اللہ کا واسطہ دیتا ہوں، جس نے پیارے نبی کا کلمہ پڑھا ہے، پیارے نبی کا امتی بنا ہے، وہ اللہ کے لیے پھر محمد کو چھوڑ کے کسی اور در کی خاک نہ چھانے۔ کیوں؟ یہ وہ ہستی ہے، یہ وہ ذات ہے، یہ وہ پیاری ذات ہے، رب محمد کی قسم، جس کو محمد مل گئے کسی اور کی حاجت نہیں رہتی، اور جس کو محمد نہیں ملتے صلی اللہ علیہ وسلم وہ در در کی خاک چھانتا رہتا ہے۔ پیارے نبی علیہ السلام کے بارے میں سیدنا انس سے روایت ہے صحیح بخاری میں، فرماتے ہیں ما مسست حریرا ولا دیداجا الین من کف النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کی قسم میں نے کوئی موٹا یا باریک ریشم سے زیادہ پیارے حبیب کی ہتیلی سے بڑھ کے کسی کو نرم نہیں پایا، محمد کریم کی ہتیلی ریشم سے زیادہ نرم تھی۔ ترمذی میں سیدنا علی سے روایت ہے، فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا حلیہ مبارک بیان فرماتے ہوئے نہ طویل تھے زیادہ نہ چھوٹے قد کے تھے، آپ کی ہتیلیاں اور پاؤں کے تلوے مبارک گوشت سے پر تھے،
आपका सर मुबारक बड़ा और हड्डियों के जोड़ कुशादा थे, सीना से नाप तक बारीक बालों की एक लाइन थी। सैयदना अली का जुमला सुनिए, कहते हैं ना तो पहले और ना मोहम्मद के बाद मैंने इतना हसीन कोई देखा ही नहीं है, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तिर्मिज़ी में सैयदना जाबिर से रिवायत है, फरमाते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक आंखों में सुर्ख रंग के डोरे थे। सही मुस्लिम में सैयदना कतादा से रिवायत है, फरमाते हैं मैंने सैयदना अनस बिन मालिक से पूछा प्यारे हबीब की जुल्फे कैसी थी, प्यारे हबीब के बाल मुबारक कैसे थे, तो वो कहने लगे ना तो ज्यादा घुंघराले थे ना ज्यादा सीधे थे, बल्कि इसके दरमियान थे और कानों की लो और कंधों के दरमियान थे। प्यारे हबीब मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक जिस्म से जो खुशबू आती थी, मुबारक हो ए उम्मत इस्लाम, अल्लाह ने तुम्हें कैसे अजीम नबी दिए, कितने अजीम कायद और रहबर दिए। प्यारे हबीब के जिस्म मुबारक से वो खुशबू आती थी जो कायनात की किसी खुशबू में भी वो खुशबू न थी। पूरी दुनिया की खुशबूएं मिलकर प्यारे हबीब की खुशबू से मुकाबला नहीं कर सकती। सही मुस्लिम में सैयदना अनस से रिवायत है, फरमाते हैं मा शममतु अंबरन कत ولا مسكا ولا شيئا اطيب من ريح رسول الله صلى الله عليه وسلم اللہ کی قسم میں نے प्यारे नबी के प्यारे जिस्म से जो खुशबू सूंघी है वो खुशबू न अंबर में की महसूस होती है न कस्तूरी में हो सकती है। कायनात की सबसे प्यारी खुशबू प्यारे हबीब के मुबारक जिस्म से आती थी। किसको छोड़कर किसको पकड़ लिया हमने, प्यारे हबीब को छोड़ दिया और कब्रों पे गिरे हुए बाबों फकीरों के दामन में लग गए जिनको छह छह महीने नहाना नसीब नहीं होता। और वो कहते जी तुसी नहीं समझदे, बाबा जी ने किया नाना नहीं, क्यों? वो जो तसव्वुफ की मैल हमारे ऊपर चढ़ी वो सारी गुदड़ी के साथ उतर जाएगी। छोड़ा किसको, जिसके दर पे सहाबी आए थे, दर मुबारक बजाया था, जवाब मिला था मोमिनों की माँ से तेरे आका घर पे नहीं है। सहाबी फरमाते हैं मैं वापस लौटा था, मुझे किसी से पूछने की जरूरत नहीं पड़ी, मोहम्मद करीम कहाँ गए, मैं चलता गया गली में से खुशबू आती गई और खुशबू के पीछे चलता हुआ मैं मोहम्मद के पीछे बाग में पहुंच गया। प्यारे हबीब को छोड़कर फिर नूरी बूरी वाली सरकार के पीछे जाते हो जिसको नहाना नसीब नहीं, जिसके जिस्म की वो खत्म नहीं होती, जिसके छह छह फुट लंबे बाल मुस्तफा की शरीयत से टकराते हैं। अरे अल्लाह का वास्ता है, अल्लाह के दिए हुए एहसान से मुंह न मोड़ो। और मुझे कहने दीजिए अगर आज इंसानियत प्यारे हबीब के दामन से दोबारा चिमट जाए, फवाए बदर पैदा कर, फरिश्ते तेरी नुसरत को उतर सकते हैं गर्दू से कतार अंदर कतार। ये उम्मत फिर इज्जत पा सकती है, ये उम्मत फिर इज्जत के आसमान का सूरज बन के चमक सकती है। जरूरत सिर्फ एक ही बात की है, कायनात की हर शख्सियत से अकीदत का, अताअत का, मोहब्बत का वो रिश्ता तोड़ लो जो हक था मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे हबीब मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक जिस्म की खुशबू का क्या कहना, आपके प्यारे पसीने में इतनी खुशबू थी कि दुनिया की किसी खुशबू में वो खुशबू। सही मुस्लिम में सैयदना अनस से रिवायत है, फरमाते हैं प्यारे हबीब हमारे घर में तशरीफ लाए, कैलूला फरमाया, आपके माथे मुबारक पर पसीना आया, मेरी वालदा दौड़ती हुई गई, एक छोटी सी शीशी की डब्बी ले आई और मुस्तफा के प्यारे पसीने को उसमें बंद करने लगी। आप जाके पूछा ये क्या करती हो, कहा या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके जिस्म मुबारक के पसीने को मैं अपनी डबिया में बंद करती हूँ, क्यों? इसको मैं खुशबू के अंदर शामिल करूंगी। मुस्तफा जो आपके पसीने में खुशबू है वो कायनात की किसी खुशबू में नहीं है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अभी भी कहते हैं जी पीर फड़ना बड़ा जरूरी है, मल्ला शेखा लहू फशेखुहु शैतान, जिदा कोई पीर नहीं होता पीर शैतान होएगा। हम कहते हैं मुबारक हो, ढूंढो पीरों को, जाओ तलाश करो, अरे कोई पीर तो दिखाओ जिसके पसीने से खुशबू आती हो। हमने पकड़ा है पीराने पीर को, हमने पकड़ा है इमाम आसम को, हमने पकड़ा है कायदे आसम को। वो कायदे आसम दुनिया की किसी बस्ती में नहीं, वो कायदे आसम कायनात की उस अजीम बस्ती में पैदा हुआ, पैदा होने वाली बस्ती जैसी भी कोई बस्ती नहीं, आराम करने वाली मदीने जैसी बस्ती भी कोई और बस्ती नहीं है। किसी के पास है तो हमें भी सौदा दिखा दो, हम भी खरीदार हैं, लेकिन सबके दामन खाली हैं, किसी के दामन में कायदे आजम के तौर पे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह मौजूद नहीं है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे हबीब मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो प्यारे नबी, नबूवत मिलने से पहले भी उनको अमीन कहा जाता था।
तबरानी में सैयदन अली से रिवायत है, फरमाते हैं जब बैतुल्लाह की तामीर पे कुफार का झगड़ा हुआ, अहले कुरैश का झगड़ा हुआ, अहले मक्का का झगड़ा हुआ और फैसला हुआ, ये हजर अस्वद वो फैसला इसके बारे में वो करेगा जो बैतुल्लाह में सबसे पहले दाखिल होगा, और सुबह बैतुल्लाह में सबसे पहले मोहम्मद रसूलुल्लाह दाखिल हो गए। कुरैश देख के पुकार उठे, अमीन आ गए, अमीन आ गए, मोहम्मद करीम हमारे कायद और रहबर, हमारे आका, हमारे इमाम, जिनकी तरफ हम दावत देते हैं। लोगों नमाज पढ़नी है तो मोहम्मदी पढ़ा करो, चेहरे बनाने हैं तो मोहम्मदी बनाया करो, जिंदगी गुजारनी है तो मोहम्मद अलैहि सलाम के रास्ते पे चला करो। वो नबूवत से पहले भी उनका प्यारा नाम अमीन था, अमीन अमानतदार और सच्चे के नाम से पुकारे जाते थे। आपको लोग इन्हीं प्यारे लकबों से याद किया करते थे, मोहम्मद करीम। मन हुआ मोहम्मद, वो कौन है, उनकी जात कैसी है, उनकी इज्जत कैसी है, उनका मकाम क्या है। आइए हदीस मुबारक से सुनिए। अबू तालिब काफला लेके चले हैं, शाम का सफर है, रास्ते में एक राहिब के पास पड़ाव डालते हैं। वो ईसाई राहिब बाहर निकलता है, इससे पहले कभी नहीं आया था, आज पहली दफा आता है, और आने के बाद मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक हाथ को थामता है। प्यारे हबीब, अभी नौ उम्र की जिंदगी में है, नबुवत का ताज सरे मुबारक पे नहीं सजा अभी, और वो आपका दस्ते मुबारक थाम के कहता है, लोगो ये जहानों का सरदार है, ये नबियों का सरदार है, ये रहमतुल आलमीन है, ये कह के लौट जाता है और खाना बना के लाता है। प्यारे हबीब अलैहि सलातु वसलाम काफले के ऊंटों को लेकर चला रहे, वो कहता है इनको बुलाओ। प्यारे हबीब तशरीफ लाते हैं, सारे लोग दरख्त के साए के नीचे बैठे हैं, प्यारे हबीब के सरे मुबारक पे अल्लाह ने बादल का साया किया हुआ है, और जब आप आकर बैठ गए, जब आप आकर तशरीफ रखते हैं, वो दरख्त अपने नीचे बैठे हुए को छोड़कर अपना सारा साया मोहम्मद रसूलुल्लाह पे कर देता है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। राहिब कहता है, देखो ये दरख्त इनके ऊपर साया किए हुए है। कुरैश के सरदार कहते हैं, तुमने इन्हें रहमतुल आलमीन कहा है, सरदारुल अंबिया कहा है, कैसे पहचाना। कहा, जब तुम इस घाटी में उतर रहे थे, दाखिल हो रहे थे इस वादी में, मैंने पत्थरों को देखा था, मैंने दरख्तों को देखा था, वो रुकू की हालत में झुक रहे थे, और दरख्त और पत्थर सिवाय नबी के किसी को नहीं झुका करता सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो प्यारी हस्ती, वो प्यारी जात मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। खाना लेकर आता है, प्यारे हबीब अलैहि सलातु वसलाम को देखता है और कहते हैं, मैं अल्लाह का वास्ता देकर कहता हूँ, काफले वालों मुझे बताओ इसके साथ कौन है, इसका सरपरस्त कौन है। लोगों ने इशारा किया अबू तालिब की तरफ और जाकर कहता है, तुझे अल्लाह का वास्ता है, इसको वापस भेज दे, अगर यहूदी दुश्मनों ने देख लिया तो कहीं इसको नुकसान ना पहुंचाए, और मोहम्मद करीम फिदा हो अबी व उम्मी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यहीं से अबू तालिब ने वापस मक्के की तरफ रवाना कर दिया। आज इंसानियत इस प्यारे हबीब को छोड़कर, प्यारे रसूल की सीरत से मुंह मोड़कर जिल्लत की दलदल के अंदर डूब चुकी है। अगर दोबारा इज्जत के आसमान का तारा बनना चाहते हो तो आओ प्यारे हबीब को पहचानो, आओ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ। वो प्यारे नबी जिसको पत्थर भी सलाम किया करते थे। सही मुस्लिम में प्यारे हबीब अलैहि सलातु वसलाम का ये फरमान मौजूद है, फरमाया, मैं जानता हूँ मक्के के उस पत्थर को जानता हूँ, जब मैं उसके पास से गुजरा करता था वो मुझे सलाम किया करता था। मक्के के पत्थर मेरे हबीब मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम करते थे। मोहम्मद अलैहि सलाम वो कौन है, उनकी जात बाबरकात कैसी है, उनकी इज्जत और इस्मत कैसी है, आइए हमसे सुनिए। मोहम्मद करीम सरापा रहमत हैं, वो रहमत बन के जहानों की तरफ आए। सही मुस्लिम में सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से रिवायत है, फरमाती है, प्यारे हबीब जब गारे हिरा से वापिस आए, जब आप पे वही का नजूल हुआ था, आपने सैयदा खदीजा को आकर कहा, मुझे कंबल उड़ा दो, जब आपकी वहशत दूर हुई, आपका खौफ दूर हुआ, तो आपने कहा, खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, मुझे अपना खौफ महसूस होता है, मुझे डर लग रहा है। सय्यदा कहती हैं, हरगिज नहीं, ए प्यारे हबीब, ए प्यारे नबी, ए प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हरगिज नहीं, आप ना डरिए, आप तो गरीबों के सहारा बनते हैं, आप यतीमों का सहारा बनते हैं, आप बेवाओं का सहारा बनते हैं, आप मजलूमों का सहारा बनते हैं, आप बूढ़ों का सहारा बनते हैं, आप लोगों का बोझ उठाते हैं, आप लोगों की इस तरह मदद करते हैं, उनका इस तरह ख्याल करते हैं, अल्लाह आपको कभी भी रुसवा ना करेगा। वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम,
वो प्यारे हबीब मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो लोगों के लिए, बूढ़ों के लिए, मुसाफिरों के लिए, गरीबों के लिए, यतीमों के लिए, बेवाओं के लिए, मिस्कीनों के लिए, अरे मुझे कहने दीजिए जानवरों के लिए भी मोहम्मद रसूलुल्लाह रहमत बनकर आए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कुफार के लिए भी अल्लाह के प्यारे हबीब रहमत बनकर आए। साहब का कुफार के साथ माजरा क्या हुआ करता था, अगर वो अपने वक्त के नबी को झुटला देते थे अल्लाह की तरफ से अवाब का कोड़ा बरसता था। प्यारे हबीब इनके लिए भी रहमत बनकर आए कि ये इस दुनिया की जिंदगी के अंदर तो आराम से सांस ले सकते हैं, क़यामत के दिन इनके साथ हिसाब किताब होने वाला है। वो जो नस्लें मिटा दी जाती थी, मोहम्मद करीम प्यारे हबीब फिदा हो अबी व उम्मी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनके लिए भी रहमत बनकर आए। हालत जंग के अंदर भी आपने रहमतों भरी तालीम दी, किसी औरत पे हाथ ना उठाया जाए, किसी बच्चे को कत्ल ना किया जाए, किसी बूढ़े को कत्ल ना किया जाए, जो अपने घर के दरवाजे बंद कर ले उसके साथ उसके ऊपर हाथ ना उठाया जाए, बागों को ना उजाड़ा जाए, फसलों को खराब ना किया जाए। अरे याद कर लो प्यारे रसूल अलैहि सलातु वस्सलाम, रहमतों भरे रसूल, आपका पैगाम भी कितना प्यारा। एक सहाबी एक शख्स के पीछे, काफिर के पीछे हालत जंग में दौड़ रहे, उसको गिरा लिया, तलवार उठाई उसे मारने के लिए, उसने कहा सहाबी समझे ये डर के कलमा पढ़ रहा है, उसको कत्ल कर दिया। माजरा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदालत में पहुंचा, आपने कहा मेरे साथी तूने उसे कत्ल कर दिया, और वो कह रहा था ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के नबी काफिर था, जब मैंने उसे पकड़ा गिरा लिया तभी उसने डर के कलमा पढ़ा, दिल से तो नहीं पढ़ रहा था, और हालात भी बाहर यही लग रहे कि दुश्मन है, जब मगलूब हो गया तो कलमा पढ़ लिया। प्यारे हबीब फरमाते हैं मेरे साथी क्या तूने उसके दिल को चीर के देखा था कि वो डर के पढ़ रहा है, ये सच्चा पढ़ रहा है। अरे क़यामत के दिन तेरा क्या बनेगा जब वो शख्स अल्लाह के दरबार के अंदर अपने ला इलाहा इल्लल्लाह को पेश करेगा। अल्लाह मैं इस सहाबी के इस अमल से बरी हूँ। वो कहते हैं काश मैं आज से पहले मुसलमान न हुआ होता, आज मुसलमान हुआ होता। कुफार के लिए भी रहमत, इंसानों के लिए रहमत, औरतों के लिए रहमत। प्यारे हबीब ने फरमाया जिसकी तीन बेटियां हो उनके साथ अच्छा सलूक करे, खिलाए पिलाए, अच्छी तरबियत करे, अच्छी जगह पे उसका निकाह कर दे, दीनदार रिश्ते पे निकाह कर दे। कहाँ निकाह करे जी, बोलो नहीं जी, जट दी कुड़ी तो जट दी कर जाएगी, पठान दी कुड़ी पठान। सैयद ज़ादे हैं, सैयदों की लड़की गैर सैयद के पास नहीं जा सकती। अच्छी उम्मती से निकाह हो सकता, तौबा इस्तगफार। देखो जाट हो के सैयदां दे कर रिश्ता मंगन टुर पिया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊ। प्यारे हबीब औरतों के लिए, बच्चियों के लिए, लड़कियों के लिए रहमत बनकर आए। तीन बेटियां अगर अल्लाह ने किसी को दी है, कोई तीन बहनों का अगर वाली वारिस बनता है तो याद कर लीजिए प्यारे नबी ने फरमाया अच्छी तरबियत करे, उन पे खर्च करे, नेक जगह पे, दीनदार जगह पे उनका निकाह कर दे, कयामत के दिन ये बच्चियां उसके और जहन्नम के दरमियान में दीवार बन जाएगी। जानवरों के लिए प्यारे हबीब रहमत बनकर आए। एक सहाबी ने एक सफर के दौरान चिड़िया के बच्चों को उठा लिया, वो चिड़िया प्यारे नबी के सामने अपने परों को जमीन पे मारती है, रोती है, वावेला करती है, मुसवा के सामने दरखास्त करती है। अरे लोगों चिड़िया भी जानती है मोहम्मद रहमतुल्लिल आलमीन है। आपने कहा कौन है जिसने इस चिड़िया को इसके बच्चों के बारे में तकलीफ दी है, इसके बच्चों को वापिस लौटा दो, इसका रोना मुस्तफा से बर्दाश्त नहीं हुआ। प्यारे हबीब एक बाग में पहुंचते हैं, एक ऊंट देखता है मुस्तफा आगे, एक ऊंट देखता है रहमतुल्लिल आलमीन आगे, एक ऊंट देखता है सरदारुल अंबिया आगे, आके अपने अपने सर को मुस्तफा के मुबारक कदमों में रखता है और रोता है, आंसू ऊंट की आंखों से गिरते हैं। आप पूछते हैं इस ऊंट का वारिस कौन है, इस ऊंट का मालिक कौन है। एक नौजवान आकर कहता है ये ऊंट मेरा है। कहा अल्लाह से डर इस जानवर के बारे में, ये मोहम्मद को शिकायत लगा रहा है कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाना थोड़ा देता है, काम ज्यादा लेता है। ज़ालिमों तुमने मुस्तफा की सीरत को ना जाना, आज प्यारे नबी की तोहीन पे उतर आए। प्यारे नबी के झूठे तुमने झूठी तस्वीरें बनाकर अपने अखबारात की जीनत बनाई, उसकी स्याही को अपने चेहरे पे मला। तुमने मुस्तफा की सीरत तो देखी होती, वो तो ऊंटों के लिए रहमत थे, वो चिड़िया के लिए रहमत थे, वो बच्चों के लिए रहमत थे, वो रहमत का पैगाम देकर गए, वो रहमत की दावत देकर गए, वो रहमत को फैला कर गए, वो रहमतों को बांट कर गए।
محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جس کے بارے میں مالک نے اپنے کلام میں اعلان کیا, آؤ تمہیں اپنے رب کا پیغام سناؤں, آؤ اپنے مصطفیٰ کی سیرت, اپنے مصطفیٰ کی شان, اپنے مصطفیٰ کی رحمت کا درس تمہیں اللہ کی کتاب سے دوں. وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, اے پیارے حبیب جہانوں کے لیے ہم نے آپ کو رحمت بنا کر بھیجا ہے. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کون محمد جن کے بارے میں مالک فرماتا ہے وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ, اے پیارے نبی آپ اخلاق کے عظیم مقام پہ فائز ہیں. اور آپ نے فرمایا قیامت کے دن میری امت میں سے میرے قریب سب سے زیادہ کون ہوگا جس کا اخلاق سب سے اعلیٰ ہوگا. ہم کس کو بہادر سمجھتے ہیں؟ وہ جو تھپڑ مار دے اور اس کا سر پاڑ کے آوے, میں کہ تیرے کو دانے لگے کھانا تو چانے ماری کیڑی گل, تم بڑا بہادر بادشاہ اس کو نہیں کچھ کہنا. لوگ اس کے پاس سے گزرتے تو سائیڈ سے ہو کے بھائی موڈا لگ گیا تھا مکہ مار دیا, وہ بہادر کہلاتا ہے, وہ اپنے علاقے کے اندر عزت پاتا ہے, دوست اس کو بڑی اس کو ساتھ رکھنا چاہیے, اوکھے سوکھے ویلے کام آ جاتا ہے. انا للہ وانا الیہ راجع. ارے پیارے حبیب اخلاق کے کس مقام پہ فائز ہیں؟ ایک یہودی ابوبکر صدیق کو گالیاں دے رہا, صدیق اکبر مسکرا رہے خاموش رہے, ایک دفعہ اس کے جملے کو واپس لوٹا دیا, محمد کریم چل پڑے صلی اللہ علیہ وسلم. آپ نے کہا ابوبکر, ابو بکر فرمانے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ یہودی مجھے گالیاں دیتا رہا, میں خاموش رہا, آپ مسکراتے رہے, میں نے اس کی بات واپس اس کو لوٹا دی تو آپ ناراض ہو کے چل پڑے. کہا ابو بکر جب تک تو چپ تھا اللہ کا فرشتہ اس یہودی کو جواب دے رہا تھا, اور آج جب تو نے زبان ہلائی اللہ کا فرشتہ خاموش ہو گیا, مصطفیٰ بھی چل پڑے. ایک یہودی نے آ کے پیارے حبیب کے سامنے زبان درازی کی گندے جملے کہے, آپ نے وعلیکم کہہ کے اس کی بدعا کو اسی پہ لوٹا دیا. صدیقہ کائنات سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سن رہی تھی, انہوں نے سخت جملے سے یہودی کو جواب دیا کہ تجھ پہ اللہ کی لعنت اور تجھ پہ اللہ کی طرف سے ویل اور عذاب ہو اور مصیبت ہو. آپ نے کہا عائشہ صبر کرو, یہ کیا کہہ رہی ہو؟ کہا اللہ کے نبی آپ نے نہیں سنا اس یہودی نے آپ کو کیا کہا ہے؟ قربان جاؤں پیارے نبی کی پیاری سیرت پہ پیارے اخلاق پہ. کہا عائشہ تو نے نہیں سنا میں نے کیا کہا ہے؟ میں نے کہا وعلیکم, اس نے مجھے بدعا دی جو میں نے واپس اسی پہ لوٹا دی, ان کی بدعا میرے حق میں مردود ہوئی, میری بدعا اس کے حق میں قبول ہو گئی. جو گالی کا جواب گالی سے نہ دینے والے, ہم تو کہتے ہیں بندہ وہی ہوتا ہے جو اینٹ کا جواب کم از کم پتھر سے تو دے. اپنے گھر کے معاملات کو, اپنے دوستوں کی محافل کو رسول اللہ کی سیرت سے بدلیے. میں آپ کو حدیث سنا کر جاتا ہوں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کوئی سچا ہونے کے باوجود جھگڑا ختم کرنے کے لیے اپنا حق چھوڑ دے, جھگڑا ہو گیا یہ کرسی میری ہے, دوسرا کہتا ہے یہ کرسی میری ہے, دو بھائیوں میں دو دوستوں میں دو ساتھیوں میں کسی مسئلے پہ جھگڑا ہے, جس کی کرسی حقیقتن ہے وہ صرف جھگڑا ختم کرنے کے لیے کہ اچھا بھائی تیری ہوگی میری نہیں, مہربانی لڑائی ختم کر دے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں جو اس طرح جھگڑے کو فتنے کو ختم کرتا ہے محمد اس کے لیے جنت میں چبوترے کی گارنٹی دیتے ہیں صلی اللہ علیہ. یہ پیارے نبی کی سیرت ہے. اگر پیارے حبیب کا تعارف سننے کے بعد میں نے اور آپ نے اپنے دلوں میں پڑی ہوئی سیاہی کے زنگ کو نہیں اتارا, بھائی سگا بھائی 6 مہینے گزر کے سلام کرنے کے لیے دوسرے کو تیار نہیں, دوست دوست کو تیار نہیں, ارے رونے کے تو یہ مناظر بھی دیکھنے کو ملتے ہیں, اولاد ماں باپ کو سال سال گزر جاتی ہے اور وہ فون نہیں کرتی, حال نہیں پوچھتی, خدمت نہیں کرتی. کیوں جی مول صاحب گل تو ٹھیک ہے, امی نے میری بڈی نو بڑا تنگ کیتا ہے. انا للہ وانا الیہ راجعون. ماں کی ویلیو بیوی سے بھی گزر گئی, تو بیوی کے پیٹ سے جنم لے کر آیا تھا یا ماں کے پیٹ سے؟ 2 سال بیوی نے تجھے دودھ پلایا تھا یا ماں نے پلایا تھا؟ کس کے بارے میں پیارے حبیب نے کہا تھا تجھ پہ حق ہے تیری ماں کا, پھر کس کا؟ تیری ماں کا, پھر کس کا؟ تیری ماں کا. مجھے جملہ کہنے دیجئے, اللہ تمہاری بیویوں کو بھی سلامت رکھے, ان سے بھی تمہیں خیر اور برکت عطا فرمائے. ماں جیسی نعمت ایک دفعہ چھن گئی تو دوبارہ مل سکتی؟ پیارے حبیب کی سیرت کو آپ کے اخلاق کو اپنے سامنے رکھیے,
वो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनकी शान और इस्मत के जिक्र करते हुए मेरा मालिक फरमाता है वरफअना लक ज़िक्रक, ए मुस्तफा अलैहि सलाम हमने आपकी शान को आपके जिक्र को आपके मकाम को बुलंद कर दिया। कितना बुलंद किया, जहां तक ला इलाहा इल्लल्लाह कहा जाएगा वहां तक मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कहा जाएगा। जब तक आजान के अंदर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह का आवाज़ गूंजेगा उस वक्त तक उसी आजान के अंदर अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की सदा बुलंद होगी। कोई बंदा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ ले मुसलमान नहीं होगा जब तक उसकी जुबान गवाही ना दे कि मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह ने प्यारे हबीब के जिक्र को बुलंद किया, प्यारे हबीब मोहम्मद करीम कौन, मोहम्मद अलैहि सलातु वस्सलाम, फिदा हो अबी व उम्मी, मेरे माँ बाप कुर्बान हो जाए मेरे प्यारे मुस्तफा पर, वो जो हमारे लिए अहले ईमान के लिए रऊफ बनकर आए रहीम बनकर आए। कुरान बयान करता है लकद जाएकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम, तुम्हारे पास रसूल आए, तुम्हारे पास रसूल आए कहां से, मिन अनफुसिकुम तुम्हारी जानों में से, तुम इंसान हो तो हमने इंसानियत में से ही एक रसूल भेजे। हम क्या कहते हैं जी दोबारा अल्लाह के नबी को इंसान ना कहना वगरना आप गुस्ताख हो जाओगे वहां भी हो जाओगे। नबी की शान यह है कि सलातु वस्सलामु अलैका या नूरम मिन नूरिल्लाह, मोहम्मद अल्लाह के नूर में से नूर है, वो नूरम मिन नूरिल्लाह है। एक डॉक्टर साहब कहते हैं तकरीर में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब कुछ हैं, वजहुल्लाह भी मोहम्मद हैं, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊ, फिर मोहम्मद भी अल्लाह हो गए ना। और कुरान जवाब दे रहा है जो प्यारे हबीब को नूर मिन नूरिल्लाह कहता है, जो प्यारे हबीब के बारे में कहता है जी वही जो मुस्तवी अरशते खुदा होकर उतर पड़े मदीने में मुस्तफा होकर। एक हजरत की किताब मैं पढ़ रहा, उसमें लिखा हुआ कि जब, और वो झूठी बात है झूठी कहानी है किस्सा है जिसको उन्होंने हदीस कहा है, हदीस सहीहा के अंदर इसका वजूद नहीं है। कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्राइल से पूछा वही कहां से लाते हो, कहा जी वो अरश के पास नीचे खड़ा हो जाता हूँ सिदरतुल मुंतहा पे आवाज आती है, बोले कि आपके पास पहुंच जाता हूँ। कहा अच्छा अच्छा कभी देखा है वो आवाज देने वाला कौन है, जिब्राइल ने कहा नीचे कभी नहीं देखा, अब जब जाओ तो देखना वहां पर कौन है। जिब्राइल ने आवाज आनी शुरू हुई, परवाज शुरू कर दी, परवाज करते करते अर्श के ऊपर गए, पर्दा हटा कर देखा तो खुद मोहम्मद बैठे वही कर रहे थे, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। जिब्राइल ने वहीं खड़े खड़े मदीने चाती मार के देखी तो मदीने के अंदर भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा थे, वो हाथ बांध के खड़े हो गए, मुझे नहीं पता तू वो है या वो तू है। अल्लाह ने कहा चुप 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 चुप, मीम की मरोड़ी का रोला है, तुझे समझ नहीं आ सकता, वही जो मुस्तवी अरशदा खुदा होकर उतर पड़े मदीने में मुस्तफा हो। अल्लाह अहमद अहद है, मोहम्मद अहमद है, अहद और अहमद में मीम की मरोड़ी का फर्क है, किसी के पल्ले नहीं पड़ेगा, वही वही है। कुरान इसके बारे में कहता है ये अकीदा पेश करने वाला जुल्म कर रहा है, शिर्क अकबर कर रहा है। रसूलुल्लाह की ذات بابرکات کے بارے میں قرآن کیا کہتا ہے لقد جاءکم رسول من انفسکم, अल्लाह ने रसूल भेजे जो तुम्हारी जानों में से, तुम इंसान तो मोहम्मद करीम इंसान थे, तुम खाते हो प्यारे हबीब को भूख लगती थी, तुम देखते हो प्यारे हबीब को नजर आता था, तुम नमाज पढ़ते हो मुस्तफा अल्लाह के लिए नमाज पढ़ते थे, तुम जंग के अंदर उतरते हो मुस्तफा दो जिरहा पहन के जंग के अंदर उतरे थे, तुम्हारी वालदा है प्यारे हबीब की वालदा मोहतरमा थी, तुम्हारे बाबा है मुस्तफा के बाबा थे, तुम्हारे चचा फूफी खालू ये सारे रिश्ते हैं तो मोहम्मद करीम के भी रिश्ते थे। तुम्हें बुखार होता है प्यारे हबीब को बुखार होता है, तुम्हें भूख लगती है मुस्तफा को भूख लगती थी, तुम्हें कवाए हाजत की जरूरत होती है प्यारे हबीब के साथ भी ये हाजत थी, वो इंसान थे लेकिन इंसानियत में सबके इमाम थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नूरुम मिन नूरिल्लाह नहीं, ये कुफर का अकीदा है, मुझे कहने दीजिए ये कुफर का अकीदा है। ऐसा इंसान दीन ईमान से हाथ धो बैठता है जो प्यारे नबी को नूरुम मिन नूरिल्लाह का के बारे में सोचता है और वो अकीदा रखता है। रहमत बन के आए हमारी जानों में से आए, कैसे कुरान बयान करता है अज़ीज़ुन अलैहि मा अनितुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीन रऊफुर रहीम, जिस चीज से तुम्हें तकलीफ पहुंचती है मोहम्मद को उस चीज से बड़ा दुख होता है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
तुम्हारे फायदे के बहुत हरीस हैं। ईमान लाने वालों के लिए रऊफ है, रहीम है, प्यार करने वाले, शफकत करने वाले। आओ हमसे सुनो कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन है। हम आपको बताते हैं प्यारे हबीब कौन है, हम उनका तारुफ करवाते हैं। अल्लाह ने आसमान बनाया, बहुत बड़ी नेमत है। जमीन बिछाई, बहुत बड़ी नेमत है। सूरज चमकाया, बहुत बड़ी नेमत है। हवा चलाई, बहुत बड़ी नेमत है। हवा खत्म हो जाए, इंसानियत क्या पूरी दुनिया ही तबाह बर्बाद हो जाए। पानी को अल्लाह खत्म कर दे, पूरी इंसानियत तबाह बर्बाद हो जाए। पानी अल्लाह की नेमत है। दुनिया के अंदर हर नेमतें मेरे अल्लाह ने उतारी हैं, लेकिन क्या करूं, प्यारे हबीब अलैहि सलातु वस्सलाम की जात का जब जिक्र आता है, अल्लाह ने पानी की नेमत करके एहसान नहीं जितलाया, आसमान से बारिश बरसा के एहसान की बातें नहीं की, आसमान बना के, जमीन बना के, समंदर जारी करके, नहरें चला के, पहाड़ बना के, आबशारे गिरा कर हम पे एहसान की बातें नहीं की। और जब बारी आई आमना के लाल मोहम्मद रसूलुल्लाह की, प्यारे हबीब की, हसनैन के नाना की, फातिमा के बाबा की, आयशा के शोहर की, तो आओ कुरान सुनो, मालिक क्या कहता है प्यारे हबीब के बारे में, आवाज क्या गूंजती है। لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا من انفسهم। लोगो मैंने दुनिया की सारी नेमतें तुम्हें दी हैं, लेकिन मेरा एहसान अजीम ये है, मैंने तुम्हें मोहम्मद दिया है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जिस प्यारे हबीब को हमने भुला दिया, जिस प्यारे हबीब से हमने रिश्ते तोड़ दिए, जिस प्यारे हबीब की बातों को हमने पूछ के पीछे, ओ जी बातें आपकी सारी ठीक है, हदीस में तो ये मसला वाकई यूं है, लेकिन हमारे मौलवी साहब कहते हैं ये हदीस हमारे मजहब के खिलाफ है, ए नहीं माननी। बात ठीक है, हदीस में है, लेकिन चीके चुनाचे चुअंके मैं फलाने बुजुर्ग नाल चलदा। अरे बुजुर्गी खत्म हो जाती है मोहम्मद रसूलुल्लाह के पास आकर। तुम प्यारे नबी का फरमान सुन के कहते हो फलाने कहा है, सारी कायनात को छोड़ा जा सकता है, मोहम्मद से रिश्ता तोड़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मालिक फरमाता है लकद मन्नल्लाह, अल्लाह ने एहसान अजीम किया तुम पर, कब, जब तुम गुमराही के अंदर थे, कब, जब तुम दलदल में गिर चुके थे गुमराही की, जब तुम लड़ते फिरते आपस में कत्लो हारत करते हुए जहन्नम के गड्ढे पे पहुंच चुके थे, अल्लाह ने एहसान किया तुम्हारे अंदर से बशरियत में से ही एक रसूल, तुम्हारी जानों में से ही एक रसूल तुम पे भेजा। वो प्यारे हबीब क्यों आए, वो प्यारे हबीब का काम क्या था, उनकी शान क्या थी। कुरान बताता है यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिक्मा। वो तुम्हें अल्लाह की आयात पढ़कर सुनाते थे, तुम्हारी जिंदगी सवारते थे, तुम्हें किताब और हिकमत की तालीम देते थे। व इन कानू मिन क़ब्लु लफी ज़लालिम मुबीन। इससे पहले, इन हबीब के आने से पहले, इस प्यारी हस्ती के आने से पहले, मोहम्मद रसूलुल्लाह के आने से पहले, तुम खुली हुई गुमराही में थे। कैसी गुमराही, एक शख्स मुसलमान होने के बाद अपना वाकया बयान करते हैं, कहते हैं या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं सफर पे गया, सफर पे जाते हुए सफर का सारा सामान तो मैंने बांध लिया, जहां मैंने पड़ाव डाला, खेमा लगाया, सारे सामान को सेट कर लिया, बहुत ढूंढा, सामान में सब कुछ था, बाबा जी कोई नहीं थे, शाह जी कोई नहीं थे, पहुंची हुई सरकार कोई नहीं थी। अब सोचा रात भी गुजारनी है, कोई भेड़िया, कोई जानवर, कोई आ सकता है, कोई हमला हो सकता है, क्या करूं। बुजुर्गों के आगे हाथ बांधे बगैर तो रात नहीं गुजरेगी, बांधते हैं या नहीं बांधते। सहेली सरकार के दरबार पे आके हाथ बांध के 100 रुपए डाल के, बाबा जी इस्लामाबाद चल रहे हैं, ख्याल करे अजे, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ख्याल करन जोगा हुंदा इस्तंजा अपना करदा अपना। रात गुजारनी थी, बड़े परेशान हुए, सत्तू मेरे पास था, मैंने सत्तू में पानी डाला, सत्तू घोला, सत्तू से एक बाबा जी बनाए, आंखें बनाई, नाक बनाया, कान बनाया, हाथ बनाया, फिर उसे ऊंचे से पत्थर पे रख के मैंने कहा मैं सोने लगा तू जागदा रही, मैं सोने लगा हूं तू ना सोना, बाबा जी तू सो गया तो बेड़ा गर्क, तू जागते रहना मैं सो रहा हूं। मैं सो गया, वो वाकई वाकई जागता रहा। सुबह मेरी आंख खुल गई, ना सांप ने काटा, ना बिच्छू ने काटा, ना जिन आया, ना शैतान आया, मैंने थैले में डाल लिया, अभी अच्छी रात गुजारी है, कल फिर लौट पेगी, फिर वरत लांगा, चल पड़े। अब जब लात पड़ी ना पेट को, भूख लगी, दिन के 11 बजे 12 बजे, दोपहर की रोटी कहां से खाऊं, जो सत्तू खाना था उसका तो हजरत जी बना लिया। बहुत देर तक कोशिश करता रहा कि बाबा जी की गुस्ताखी ना करें, बहुत देर तक सोचता रहा कि बाबा जी की शान में, फिर आखिर मजबूर हो गया और बाबा जी को उठाया, जग में डाला, पानी डाला, खोल के पी गया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मालिक उसकी तरफ इशारा फरमाता है,
मेरे हबीब के आने से पहले वइन कानू मिन क़ब्लु लफी ज़लालिम मुबीन, इससे पहले तुम घुली हुई गुमराही के अंदर थे। और अल्लाह की कसम आज भी इंसानियत मोहम्मद करीम को छोड़ के गुमराह हो चुकी है। जाओ बर्रे सगीर की गलियों में देखो कितने बाबों की पूजा हो रही है। बाबों की पूजा तो होती ही होती है, बाबा जी की बेरी की पूजा भी होती है। बाबा जी के दरख्त के जी, बाबा जी के दरख्त की मसवाक भी नहीं तोड़नी, क्यों? बाबा जी मार देगा। भाई ये मारने के काबिल होता, इसकी बीवी कभी बेवा ना होती, इसके बच्चे कभी यतीम ना होते। जिस तरह उस दौर का इंसान खुली गुमराही के अंदर गिर के शिर्क अकबर में मुब्तला हो गया था, आज भी अक्सरियत इंसानियत की मोहम्मद करीम की प्यारी सीरत को छोड़ के गुमराह हो चुका है। मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन? मोहम्मद अलैहि सलातु वसलाम शान और मकाम और इज्जत का क्या कहना। आइए कुरान से सवाल करते हैं कि हमें प्यारे हबीब के बारे में कुरान से क्या तालीमात मिलती है। जवाब मिलता है, मोहम्मद करीम अलैहि सलातु वसलाम वो प्यारी हस्ती है, अल्लाह ने नबियों को भेजा, नबियों को नबुव्वत दी, नबियों को किताबें और हिकमत से नवाजा, उसके साथ साथ वादा लिया कि तुम जाओ अपने अपने इलाकों में जाकर काम करो, लोगों को तौहीद की तरफ बुलाओ, लेकिन याद रखो अगर तुम्हारे दरमियान वो रसूल आ गए तुमने सब में अपनी रिसालत को खत्म करके मोहम्मद की गुलामी करनी है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी मदद करनी है, उनके साथ चलना है, उनकी दावत को कबूल करना है, उनकी शरीयत पे ईमान लाना है। وَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ, अल्लाह का वादा है, अल्लाह मिथाक ले रहा है, अहद ले रहा है अंबिया से कि आज मैं तुम्हें किताब और हिकमत दे रहा हूँ, लेकिन सुनो, ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ, तुम जाओ ये किताब और हिकमत ले लो, लेकिन सुनो अगर तुम्हारे दरमियान वो रसूल आ गए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो तुम्हारी तालीमात की तस्दीक करने वाले हो, जो कुछ तुम्हारे हाथ में है, जो कुछ तुम्हें दिया गया है उसकी तस्दीक करने वाले, तो तुम्हें उस पर ईमान लाना है और उसकी मदद करनी है। ये शान है मेरे हबीब की। प्यारे हबीब को छोड़ने वालों, प्यारे हबीब की तरह नमाज ना पढ़ने वालों, प्यारे हबीब की हदीस को कहने की हदीस ना पढ़ना गुमराह हो जाओगे, जो हजरत पे कहते हैं वो मान लेना, कुरान तर्जमे से ना पढ़ना गुमराह हो जाओगे, जो मलफूजात में लिखा है वो पढ़ लेना, जो हजरतों ने पट्टी पढ़ाई है वो पढ़ लेना। अरे ये वो इमाम है, ये वो कायद है, ये वो रहबर है, ये वो अजीम हस्ती है। मैं पीरों फकीरों इमामों बुजुर्गों हजरतों शेखों की बात नहीं करता, यहाँ तो अंबिया की जमात को अल्लाह कह रहा है। अगर मोहम्मद आ गए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम उन पे ईमान लेके आना और उनकी मदद करना। अंबिया इसके बारे में मालिक क्या कहता है, قال اقررتم واخذتم على ذلكم اصري, फिर तुमने अल्लाह ताला उनसे कहता है, अंबिया से पूछा, क्या तुम इस बात का वादा करते हो और मेरी तरफ से ये भारी जिम्मेदारी कबूल करते हो, उठाते हो? अंबिया जवाब में कहते हैं, قالوا اقررنا, हां अल्लाह हम इकरार करते हैं, हां अल्लाह हम वादा करते हैं। قال فاشهدوا وانا معكم من الشاهدين, मालिक फरमाता है, फिर गवाह रहो, मैं भी तुम्हारे साथ गवाह हूं। हम उसकी तरफ बुलाते हैं, हम उसकी गुलामी की दावत देते हैं, हम उसके पीछे चलने की बातें करते हैं, हम उसकी अहदीस को सीने से लगाने की दावत देते हैं, जिनकी दावत, जिनका हुक्म, जिनकी नुसरत के लिए मुझे और आपको नहीं, आदम से लेके ईसा तक को सबको ऑर्डर दिया गया अलैहिस्सलाम, अल्लाह के सारे अंबिया की जमात को हुक्म हुआ, अगर वो आ जाएं तुमने उन पे ईमान लाना है, उनकी मदद करनी है। मोहम्मद करीम फिदा हो अबी व उम्मी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मन हुआ मोहम्मद, वो प्यारे हबीब कौन है, वो प्यारे मुस्तफा कौन है, उनकी उनकी शान और इज्जत और इस्मत की क्या कहना। हमें अहदीस से सबक मिलता है, अल्लाह की कसम प्यारे नबी के फरामीन हमें बताते हैं, मुस्तफा कायनात की सबसे अफजल तरीन मखलूक है, सबसे अफजल तरीन हस्ती है, उसका नाम नामी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सैयदना अबू दर कहते हैं, हमने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको कैसे पता चला कि आप नबी हैं? प्यारे हबीब ने फरमाया, जब तक मुझे आगाह नहीं किया गया मुझे भी पता। अबू दर रज़ियल्लाहु अन्हु वर्दा का सवाल, आपको कैसे पता लगा कि आप नबी हैं, कब पता लगा? प्यारे हबीब का जवाब, जब तक मुझे नहीं बताया गया मुझे पता। हमारे यहां क्या कहा जाता है जी, अल्लाह के नबी तो बड़ी अजीम हस्ती हैं, पीरों को भी इल्मे गैब है, बाबों को भी इल्मे गैब है। एक हजरत
अरवाहे सलासा में लिखते हैं पीर साहब का किस्सा। पीर साहब के पास मुरीदनी आती थी तावीज लेने के लिए बेटे का, तो वो अब्दुल्ला राजपूत बाबा जी तावीज देते वक्त साथ बता देते थे तेरे घर कुड़ी होगी तेरे घर मुंडा होगा, और वो जो बताते थे कुड़ी मुंडा वही होता। किसी ने पूछा हजरत बड़ी मोची सरकार जो आप बताते हो वही होता है, चलता फिरता पुराना अल्ट्रासाउंड जो बताते हो वही होता है, खैरियत तो है क्या माजरा है? जी यार मैं क्या करूं, जब मैं तावीज लिख रहा होता हूं तो वो बच्चा पूरी सूरत मेरी आंखों के सामने आ जाती है, मैं देख के बताता हूं ए मुंडा ए कुड़ी है ठीक है। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊ। ये सबब है मुहम्मद करीम से बेवफाई करने का नतीजा है ये। प्यारे हबीब को छोड़ा तो दर्जनों की गुलामी करनी पड़ गई। प्यारे हबीब फरमा रहे जब तक मुझे बताया नहीं गया, मुझे खबर नहीं हुई, मुझे बताया नहीं गया, मुझे इल्म नहीं था, मैं मक्के की एक जानिब था, आसमान से दो फरिश्ते उतरे, आओ मुस्तफा की शान हमसे सुनो, आओ प्यारे हबीब का मकाम हमसे सुनो, कुछ हमसे सुना होता, कुछ हमसे कहा होता, ना हमसे सुना तुमने ना हमसे कहा तुमने, दूर खड़े हो गए फतवे लगाते, जी बड़े गुस्ताख है इनकी बात ना सुनना। क्यों गुस्ताख है? ये नबी को बशर कहते हैं, बशर कहना गुस्ताखी है, ये नबी के बारे में अच्छी राय नहीं रखते। सुनो तो सही, झूठे प्रोपेगंडे पे अपने कान न धरो। हम नबी को क्या मकाम देते हैं, हमने नबी की शान क्या समझी है, हमें प्यारे हबीब की हदीस बता रही है और उस पे हमारा ईमान है। प्यारे हबीब फरमाते हैं आसमान से दो फरिश्ते उतरे, एक फरिश्ता दूसरे से कहता आहुआ हुआ, क्या यही है वो मोहम्मद अलैहि सलातो वस्सलाम जिनकी तरफ हमें भेजा गया? कहा हाँ। कहा मैं तोल के तो देखूं इनकी शान और अजमत इज्जत को। प्यारे हबीब फरमाते एक पल्ले में उसने मुझे बिठाया, एक पल्ले में एक आदमी बिठाया, वजन किया, मोहम्मद अलैहि सलाम का पल्ला भारी रहा, उसने दो बिठा कर तोला, प्यारे नबी का पल्ला भारी रहा, उसने दस से तोला, प्यारे हबीब का पल्ला भारी रहा, उसने हजार से तोला, ये हदीस गौर से सुनिएगा, उसने हजार से तोला, प्यारे हबीब का पल्ला भारी रहा। साथी फरिश्ते ने कहा किसको तोलता है, किसको तोलता है, कितने से तोलता है, एक दो दस सौ हजार, प्यारे हबीब का पल्ला भारी है, अगर तू एक पल्ले में पूरी कायनात को बिठा दे और एक पल्ले में मोहम्मद रसूलुल्लाह को बिठा दे, मोहम्मद का पल्ला भारी रहेगा। सल्लल्लाहो सल्लल्लाहो अलैहि वसल्लम, पूरी कायनात की मखलूक आमना के लाल का मुकाबला नहीं कर सकती। अब मुझे एक सवाल करने दीजिए, ऐ दुबई के वासियों मेरे एक सवाल का जवाब देना, पूरी कायनात एक पलड़े में हो, मुस्तफा इमामुल अंबिया इमाम कायनात सरदारुल अंबिया एक पलड़े में हो, कायनात मिलके मोहम्मद के बराबर नहीं हो सकती सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो बताओ इस एक पलड़े में जिसमें पूरी कायनात डालेगी सारे पीर आए या नहीं आए, सारे बाबे आए या नहीं आए, सारे शेख आए या नहीं आए, सारे मुर्शद आए या नहीं आए, सारे हजरत जी सारे हजूर जी आए या ना आए। अजी बात ठीक है लेकिन हमारे हजरत भी बड़ी पहुंची सरकार है, अरे बहुत पहुंची भी सरकार होगी, जहां सरकार मदीना आ जाती है वहां किसी और का झंडा नहीं लहरा सकता। अगर हम आपको दावत दें अपने पीर को छोड़ के हमारे पीर को पकड़ो, अपने बुजुर्ग को छोड़ के हमारे बुजुर्ग को पकड़ो, अपने हजरत को छोड़ के हमारे हजरत को पकड़ो, फिर हम भी फिरका वारियत फैला रहे हैं तुम्हारी तरह। हम कहते हैं सबकी इज्जत सबका एहतराम सबसे मोहब्बत करो, लेकिन हर्फे आखिर मानी जाएगी तो आमना के लाल मोहम्मद की बात को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कोई लड़ाई कोई झगड़ा कोई इख्तलाफ कोई इंतशार की बात हमने की, सबकी इज्जत करो लेकिन उन्हें कहो तुम हजरत कैसे बने, तुम इमाम कैसे बने, तुम शेख कैसे बने, तुम मुहद्दिस कैसे बने, तुम बुजुर्ग कैसे बने, तुमने आमना के लाल का कलमा पढ़ा तो बने। हम उस चश्मे की तरफ बुलाते हैं, सबकी बात गलत हो सकती है, मोहम्मद की बात गलत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे हबीब अलैहि सलातु वसलाम आपके बारे में सही मुस्लिम में सैयदना अबू हुरैरा से रिवायत है, फरमाते हैं मुझे दूसरे अंबिया के मुकाबले पे छह बातों से अल्लाह मालिक ने फजीलत अता फरमाई। नबी करीम को बाकी अंबिया के मुकाबले पे छह बातों से मेरे अल्लाह ने फजीलत दी। अफसोस हमारी जिंदगी गुजर गई, हम 40 45 50 साल के हो गए,
हमें अपने प्यारे हबीब की सीरत पढ़ना नसीब ना हुई। हम नमाज तो पढ़ते हैं लेकिन मोहम्मद करीम की सही अहादीस को पढ़ने के लिए तैयार नहीं होते कि प्यारे नबी ने सही बुखारी में आपकी अहादीस में नमाज का तरीका क्या है, निकाह का तरीका क्या है, तिजारत का तरीका क्या है, माँ बाप के साथ सलूक का तरीका प्यारे हबीब ने क्या सिखाया है, हम वो पढ़ने के लिए तैयार? दो रकात नमाज अनेरा जो हाल इमाम दा ओही मेरा अल्लाह अकबर। हजरत जी ने कह दी, बाबा जी ने फरमा दी, मुझे ओखा ना होना पड़े, मुझे तहकीक ना करनी पड़े। दर्द का जुमला कहूं, आपके दरवाजों पे 20-30-40-50 हज़ार रियाल की गाड़ियां तो खड़ी होंगी, आपके हाथ पे 150-200 रियाल की घड़ी तो बंदी होगी, आपने 100-200 रियाल की सोप तो पहनी होगी। अरे 45-50 रियाल में मिलने वाली सही बुखारी तर्जुमे वाली आपके कमरे में है? कभी नमाज पढ़ने से पहले किताबु सलात खोली? कभी हज करने से पहले किताबुल हज खोली? कभी रोजों के आने पर आपने रोजों का तरीका अहदीस सहीहा से पढ़ा? ये मोहब्बत कैसी है कि हमें यही नहीं पता प्यारे हबीब ने जिंदगी कैसे गुजारी? वो मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मुझे जवामिउल कलिम दिए गए, ऐसा जुमला एक लफ्ज कह के प्यारे हबीब समंदर को उसमें बंद कर दिया करते थे। दुश्मन पर रोब के साथ मेरी मदद की गई, मेरे लिए माल गनीमत को हलाल करार दिया गया, सारी जमीन मेरे लिए पाक कर दी गई और नमाज की जगह बनाई गई, मुझे सारी मखलूक की तरफ रसूल बनाकर भेजा गया, नबूवत का सिलसिला मोहम्मद करीम पे बंद हो गया। प्यारे हबीब फरमाते हैं, क़यामत के दिन हर नबी के लिए नूर का मिंबर लगेगा और सबसे अफ़ज़ल व आला, सबसे ज्यादा नूरानी मिंबर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का होगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तिर्मिज़ी में प्यारे हबीब अलैहि सलातु वसलाम का ये फरमान मौजूद है, सुनिए प्यारे हबीब फरमाते हैं, मुस्तफ़ा अलैहि सलातु वसलाम फरमाते हैं, हसन हुसैन के नाना अपना तारुफ खुद करवाते हैं, फरमाते हैं, अना सय्यदु वुल्दि आदम, मैं आदम की सारी औलाद का सरदार हूँ। किसका सरदार हूं? आदम की सारी औलाद का। यौमुल क़यामा, क़यामत का दिन होगा, अल्लाह आदम अलैहि सलाम की पूरी औलाद का ताज सरदारी का पहनाएगा तो मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। वला फखर, गरूर तकबुर फखर नहीं करता। प्यारे हबीब अलैहि सलातु वसलाम ने फरमाया, तिर्मिज़ी में ये रिवायत सैयदना उबै बिन काब से है, आपने फरमाया, क़यामत के रोज अंबिया का इमाम होगा, उनका नुमाइंदा होगा और उनकी सफारिश करने वाला मैं होगा। उनका इमाम मोहम्मद करीम, उनका सफारशी मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनका नुमाइंदा मोहम्मद करीम। प्यारे हबीब फरमाते हैं, क़यामत के दिन हर नबी का एक हौज होगा जिसपे लोग आएंगे पानी पिएंगे, हर नबी दूसरे पे फखर करेंगे कि मेरे हौद पे ज्यादा आदमी आए, और मुझे उम्मीद है कि सबसे ज्यादा आदमी हौद मोहम्मद पर होंगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ए अल्लाह, तुझे तेरे प्यारे नामों का वास्ता है मौला, हम जितने यहाँ पर बैठे हैं हम सबको मोहम्मद के हौद से पानी पिलाना। ए अल्लाह, हम जितने यहाँ बैठे हैं हम सबको हौद मुस्तफ़ा से पानी पिलाना। ए अल्लाह, हौद मुस्तफ़ा पे एक गिरोह को दुर्रे मार के भगाया जाएगा जिनके बारे में प्यारे हबीब कहेंगे, उम्मती उम्मती, मेरी उम्मत है, इनको आने दो। जवाब मिलेगा, जवाब मिलेगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप नहीं जानते, मा अहदसु बादक, इन्होंने आपके बाद आपके दीन को बदल दिया। आप फरमाएंगे, सोहकन सोहकन लिमन गैरा बादी, जिन्होंने मेरे बाद मेरे दीन को बदल के बिदआत को राइज कर लिया, आज मुस्तफा की निगाहों से दूर कर दिया जाए। अल्लाह, तुझे तेरे प्यारे नामों का वास्ता है, उन बदनसीबों में हमें शामिल ना फरमाना। सही मुस्लिम में प्यारे हबीब अलैहि सलातु वसलाम का फरमान है, सुनिए, आप फरमाते हैं, क़यामत का रोज होगा, सबसे ज्यादा उम्मती मेरे होंगे और मैं सबसे पहले जन्नत का दरवाजा खटखटाऊंगा। दारोगा रिज़वान पूछेगा, कौन है? जवाब मिलेगा, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उसके जवाब को अगर जज्बात की जुबान दी जाए, वो कहेगा जुबाने हाल से, जब से यहाँ पर खड़ा हूँ एक ही हुक्म दिया गया है, पूरी दुनिया आ जाए तो जन्नत न खोलना, मुहम्मद आ जाए तो देर ना करना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अहले ईमान, जन्नत का दरवाजा कौन खटखटाएगा? बोलो, सबसे पहले जन्नत में कौन दाखिल होगा? जन्नत किसके लिए खुलेगी? हमारे मुल्कों के अंदर भी तो बहिश्ती दरवाजा खुलता है या नहीं खुलता? पाक पतन शरीफ में बहिश्ती दरवाजा खुलता है? कौन खुलवाता है? SHO साहब, थानेदार साहब। और उस जन्नती दरवाजे में से गुजरने के लिए पुलिस के डंडे खाने पड़ते हैं या नहीं? पुलिस की लंबी लाइन डांगा लेके खड़ी होती है ना, जो लाइन तोड़े तो खुद ही सीधो लंच बढ़ो जन्नत जा।
मुबारक हो अहले शिर्क तुम्हें ये जन्नत जिसमें जाने के लिए लित्र खाने पड़े, और अहले ईमान मुबारक हो तुम्हें जो जन्नत में जाएंगे तो मोहम्मद के झंडे के नीचे जन्नत में जाएंगे। ये जन्नत जन्नत नहीं है, ये कब्रों पे बने हुए बहिश्ती दरवाजे जहन्नमी दरवाजे हैं, ये जन्नती दरवाजे नहीं। और अगर कहीं दुनिया पे जन्नती दरवाजा बनता तो मोहम्मद की मस्जिद में बनता, मदीनातुर रसूल में बनता, मक्का शरीफ में बनता। ये अपना कारोबार धंधा चंदा रोजी रोटी को बनाने वाले हैं। अल्लाह इनके शर से उम्मत को महफूज फरमाए। प्यारे हबीब मोहम्मद करीम इमाम आदम है, रहबर आदम है, कायदे आदम है। आइए सोचें, गौर करें, और ये लम्हा ये जुमला जितने मेरे भाई और बहनें यहाँ पे बैठी हैं, अल्लाह के लिए इसको अपने दिल में उतार के यहाँ से जाएं, फिर हमारे बैठने का फायदा होगा। इतनी शान वाले नबी, इतनी मकाम वाली हस्ती अल्लाह ने हमें अता फरमाई, अल्लाह ने हमें उनका उम्मती बनाकर हमें शर्फ और इज्जत से नवाजा। हमने उस नबी की शान को पहचाना, उनके मकाम को पहचाना, उसके हक को अदा किया, या हम उनको भुलाकर गैरों की दर की खाक छानने के लिए बाहर दौड़ पड़े? क्या हमने उनकी उसवा हसना को अपनाया, या उनसे बेवफाई करके हमें किसी और की जरूरत पड़ गई? मिसाल देकर समझाऊं, एक शख्स की दोस्ती हो एमपीए साहब से, एक शख्स की दोस्ती हो एमपीए से, वो गांव के काउंसलर को लिफ्ट करवाएगा? बोलो जी, नहीं लिफ्ट करवाएगा काउंसलर को, एमपीए का दोस्त। अच्छा, जिसकी दोस्ती एमएनए से हो जाए वो एमपीए वाले को लिफ्ट करवाएगा? अपने कोल रख असेंबली साहब के, मेरी दोस्ती एमएनए साहब से है। और जिसकी यारी मोहब्बत दोस्ती वजीर आजम से बन जाए वो किसी को कुछ नहीं समझेगा। अगर कोई बंदा वजीर आजम को छोड़कर काउंसलर के लिए दोस्ती करता है, इसका मायना है उसने वजीर आजम को पहचाना नहीं, उसने वजीर आजम को पहचाना नहीं। अगर पहचानता तो ना छोड़ता, और वो काउंसलर को जानता नहीं, अगर जानता तो वजीर आजम के पास से ना उठता। इंसानों की मिसालें मेरे मुस्तफा के साथ तो मिल ही नहीं सकती। अरे जिसकी गोद में प्यारे नबी अलैहि सलातु वस्सलाम के उम्मती होने का टिकट अल्लाह ने डाल दिया, अब वो मोहम्मद करीम को छोड़कर दुनिया के पीरों फकीरों मौलवियों मुल्लाओं के पीछे गिरता है, तो माना ये उसने मोहम्मद को पहचाना ही नहीं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कुछ लोग तो प्यारे नबी से बेवफाई करते हुए कादियान के मिर्जा को अपने लिए सब कुछ समझ बैठे, और मिर्जा कादियान पे ईमान ले आए कि ठीक है मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी नबी है। लेकिन मिर्जा साहब भी बहुत पहुंची हुई सरकार थे। मिर्जा साहब के बड़े पहुंचे होने की हम सिर्फ एक बात बता के बात को आगे चलाते हैं। मिर्जा साहब को नबी बनाने वाले या नबी के बाद दूसरे नंबर पे रखने वाले नाकाम और ना मुराद कोशिश करने वालों ने मेरे मुस्तफा की सीरत को नहीं पढ़ा। मिर्जा साहब अपनी किताब में लिखते हैं कि मुझे जब पैसों की जरूरत होती तो एक फरिश्ता आके मुझे पैसे पहुंचा जाता। जब पैसों की जरूरत होती तो मिर्जा कादियानी साहब को एक फरिश्ता आता और पैसे दे जाता। उस फरिश्ते का नाम था टीची टीची, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। और अरब लोग जानते हैं अरबी में टे, टी अरबी में नहीं, इसलिए अरबी जब बोलते हैं टीचर कहते हैं, टीचर नहीं कह सकते, टे नहीं है अरबी में, और चे भी अरबी में टीची टीची लगता है। यूरोप का फरिश्ता ही आंदा से, ये रब्बो नहीं आंदा से, किसको छोड़ दिया, किसके पीछे गिर गए? तुम्हारी गोद में हीरा था मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसको छोड़ के उसके पीछे दौड़ रहे हो जिसकी इंसानियत भी मशकूक है कि अकल भी काम करती थी या नहीं करती थी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मोहम्मद करीम अलैहि सलातु वसलाम को छोड़ के कोई कादियान की खाक छाने लगा, कोई अपने पीर फकीर बाबा को पकड़ के समझता है कि यही बड़ी पहुंची हुई हजरत। तज़किरा गौसिया एक साहब की किताब है, उसके अंदर एक पीर साहब के मुरीद अपने पीर का किस्सा लिखते हैं कि दो बंदे पीर साहब के पास बैत होने के लिए गए। ये हंसने के लिए नहीं सुना रहा, ये रोने का मकाम है कि हमने मकाम मुस्तफा को नहीं पहचाना। हम प्यारे हबीब के आने के बाद, अरे आपने देखा नहीं मोटरसाइकिल सवार फजर के बाद जब बाइक निकाल के बाहर आता है तो उसकी लाइट चल रही होती है ना, तो देखने वाला सामने वाला क्या करता है? करते हो क्यों? मोटरसाइकिल की हेडलाइट को देख के आप यूं क्यों करते हो? उसे पैगाम दे रहे हो, बेवकूफ सूरज निकल आया है, अब तेरी बत्ती की जरूरत
दिया अपना बंद कर, सूरज निकल आया है। अरे मोहम्मद सूरज है अल्लाह की कसम, और प्यारे हबीब के आने के बाद किसी और दीवे की बत्ती की जलाने की जरूरत, ये दीवे हैं, ये बत्तिये हैं, ये मोमबत्तिये हैं, इन्हें को बुझा दो, तुम्हारी बत्तिये नहीं चाहिए। यहाँ आसमान पे मेरे रब की तरफ से सिराज मुनीरा चमक रहा है। वो दो बंदे आए पीर साहब के पास, का पीर जी मुरीद कर लो। मुरीद कर लू कहाँ? का पढ़ ला इलाहा इल्लल्लाह चिश्ती रसूलुल्लाह। अस्तग़फिरुल्लाह। पीर साहब ने कहा अस्तग़फिरुल्लाह। पीर जी आपने अस्तग़फिरुल्लाह क्यों कहा? का तूने क्यों कहा? का मैं बेवकूफ के पास मुरीद बनने आ गया इसलिए कहा। का मैंने इसलिए कहा कि जाहिल के सामने राज की बात कह दी। अच्छा ठीक है। दूसरे से कहा तू आगे तू पढ़ ला इलाहा इल्लल्लाह चिश्ती रसूल। ने कहा हजरत मैं तो कुछ और सोच के आया था, मैं कुछ और सोच के आया था, मैंने आपको खुदा मानना था, आप तो वरे ही गिर पड़े, रिसालत पे कनात कर ली। का शाबाश पुत्र तू बे, मैं तेनू तलीम देंगा। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। प्यारे हबीब को नहीं पहचाना, प्यारे मुस्तफा अलैहि सलाम को नहीं पहचाना तो दरों पे गिरे। मुल्लाओं के पास ईमान का भी सौदा हो गया, दीन का भी सौदा हो गया, तौहीद का भी सौदा हो गया। प्यारे हबीब मोहम्मद करीम फिदा हो अभी व उम्मी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह का एहसान अजीम हमारी तरफ आए, हमें जिल्लत की दलदल से निकाल के इज्जत की राह पे। और जब हमने आपको नहीं पहचाना, फिरकों में बट गए, गिरोहों में बट गए, अपने अपने हजरतों में बट गए, तो नतीजा क्या निकला? एक मुरीद अपने पीर को खत लिखता है रिसाला अल-इमदाद के अंदर, कहता है मैंने ख्वाब देखा और ख्वाब में मैं कलमा पढ़ रहा हूँ ला इलाहा इल्लल्लाह अशरफ अली रसूलुल्लाह। बजाय मुरीद उसको ईमान दिलवाता, कलमा पढ़ाता, मुसलमान करता, और पीर साहब कहते हैं कि मुरीद कहता है कि फिर मैं ये ख्वाब में पढ़ा था। ख्वाब में कोई बात नहीं, शैतान गालिब आके कुछ भी कहलवा सकता है, कोई हर्ज नहीं। जब मैं ख्वाब से बिदार हुआ तो मैंने दुरूद शरीफ पढ़ा, अल्लाहुम्मा सल्ले अला नबीयना व हबीबना मुहम्मद अलैहि सलाम की नाम मुबारक की बजाय मेरे मुंह से फिर अपने पीर का नाम निकला। दुरूद शरीफ के अंदर भी मैंने अशरफ अली साहब का नाम लिया। पीर साहब को यह खत पहुंचा, पीर साहब जवाब में लिखते हैं ये हक ताला की तरफ से तजल्ली खास है, यानी इशारा खास है, तूने जिसको पीर पकड़ा है वो मुतबे सुन्नत है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हमने मोहम्मद करीम को पहचाना या छोड़ दिया या भुला दिया या बेवफाई करके अख्तियार के दर की खाक छानने के लिए निकल पड़े। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान है, आपके आने के बाद किसी की नबुव्वत का डंका नहीं बज सकता, किसी के कलमे नहीं पड़े जा सकते, किसी के दर पे ऐसे नहीं गिरा जा सकता कि ये जो कह दे वही हक है। ये शान है मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की, ये मकाम है मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे हबीब जो फरमाते, सैयदना अब्दुल्लाह बिन अमर बिन आस लिख लिया करते थे, हदीस सुनिएगा, लिख लिया करते थे। सहाबा ने मशवरा दिया हर बात ना लिखा करो, पूछ पूछ के लिखा करो। लिखना छोड़ दिया। अगले दिन मुस्तफा अलैहि सलातु वस्सलाम ने इरशादात फरमाए, देखा मेरा सहाबी लिख नहीं रहा, पूछते हैं अब्दुल्लाह तू लिख नहीं रहा? कहा मेरे बाकी सहाबा ने मुझे ये मशवरा, साथियों ने ये मशवरा दिया है, पूछ पूछ के लिखा कर हर बात ना लिखा कर, और सुनो मेरे आका की बात को, और सुनो मेरे इमाम के जुमले को, और सुनो मेरे कायद और रहबर मेरे नबी आजम के जुमले को, इमाम उल अंबिया के जुमले को, कायद आजम के जुमले को। कहा वक्त वल्लाही उक्तुब, अल्लाह की कसम लिख अब्दुल्लाह, इस मुंह से हक के अलावा कुछ जुदा नहीं होता। ये जुबान मुबारक वो मुबारक जुबान है, ये रोते हुए बोले तो दीन है, सोते हुए बोले तो दीन है, हंसते हुए बोले तो दीन है, जागते हुए बोले तो दीन है, ये जब बोलती है ये जुबान वो जुबान है जो अपनी मर्जी से नहीं रब की मर्जी से बोलती है। वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन यूहा, कायनात का हर बंदा अपनी मर्जी से बोलता है, हसनैन के नाना अपनी मर्जी से नहीं रब की मर्जी से कलाम करते हैं। ये शान किसी की नहीं है, मौलवियों ने ये शान दी अपने पीरों को। एक पीर साहब के बारे में उनका मुरीद तज़किरा तज़किरतुर रशीद में लिखता है कि जनाब वो हमारे हजरत फरमाया करते थे कि हक वही है जो रशीद अहमद की जुबान से निकलता है, और अल्लाह की कसम मैं कुछ नहीं हूँ इस दौर में, हिदायत और निजात मौकूफ है मेरे पीछे चलने पर, मेरी तबाह करने पे। हम कहते हैं आपकी बड़ी इज्जत करते हैं, लेकिन ये शान आपकी नहीं है, आपके रसूल मोहम्मद करीम की है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ए उम्मत इस्लाम, ये बातें सुनाने का मकसद किसी को तंग करना, किसी को तंज करना, किसी पे कीचड़ उछालना नहीं है, मकसद ये है सबकी इज्जत करो, शान मुस्तफा मुस्तफा के पास रहने दो, वो मकाम किसी और को ना दो।
वो इज्जत किसी और को ना दो, हम जलील हुए, हमने मोहम्मद करीम फिदा हो अबी व उम्मी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोड़ा। और जब उम्मत लौट आए प्यारे हबीब की तरफ, फिर ये उम्मत इस दुनिया की सबसे बाइज्जत उम्मत बन जाती है। प्यारे हबीब मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो शान वो मकाम वो इज्जत रखते हैं। और कुरान से सुने, मालिक फरमाता है फला व रब्बिका ला युमिनून। सुनिए अल्लाह के लिए, अल्लाह का वास्ता देता हूँ, जिस जिसके पर्दाए समाअत से मेरे जुमले टकरा रहे हैं, मैं समझता हूँ, मैं जानता हूँ मेरे जुमले सख्त हैं, लेकिन आप भी इत्तफाक करोगे, शुगर के मरीज को चीनी खिलाओगे तो छेती नहीं मरेगा, शुगर के मरीज को मीठी गोलियां दोगे तो जल्दी बर्बाद होगा, और नीम की गोलियां हो सकता है उसकी बीमारी का इलाज हो जाए। मरीज का जब डॉक्टर ऑपरेशन करता है तो मरीज तड़पता है ना, टीका लगते हुए होती है नहीं होती, लेकिन जब बंदा ठीक हो जाता है फिर डॉक्टर को दुआ देता है, अल्लाह दा पला करे, अल्लाह इस पे रहमत फरमाए, इसके पास आया था टीका लगाया था अल्हम्दुलिल्लाह शाम तक बुखार उतर गया, पहले दर्द होता है, मेरे जुमले सख्त हो तो मुझे अल्लाह के लिए माफ कर देना, लेकिन आओ ये सख्त जुमले में राह हिदायत को वाशगाफ करने के लिए कह रहा हूँ कि जो मकामे मुस्तफा है उस पे किसी और को फाइज ना करो। सुनिए मालिक क्या फरमाता है, फला व रब्बिका ला युमिनून। ए मुस्तफा अलैहि सलाम, तेरे परवरदिगार की कसम है, अल्लाह अपनी कसम उठाकर कहता है, दुनिया में कोई बंदा मोमिन नहीं हो सकता, हत्ता युहक्किमूका फीमा शजरा बैनहुम, उस वक्त तक ये लोग मोमिन नहीं हो सकते जब तक अपने हर झगड़े, अपनी हर लड़ाई, अपने हर इख्तलाफ में काजी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को ना मान ले, फैसल मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को ना मान ले। नमाज कैसे पढ़नी, हज कैसे करना, जिहाद कैसे करना, निकाह कैसे करना, तलाक कैसे देनी, कारोबार कैसे करना, लिबास कैसे पहनना, खाना कैसे, पीना कैसे, सोना कैसे, जिंदगी का कोई मसाला नहीं जिसमें मोहम्मद नूर का मिनारा ना हो, नूरे हिदायत का मिनारा है मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। इख्तलाफ हो सकता है, मियां बीवी का इख्तलाफ, भाई भाई का इख्तलाफ, शरीक का शरीक से इख्तलाफ, किसी का काजी से इख्तलाफ, किसी का बादशाह से इख्तलाफ, मालिक फरमाता है दुनिया जहान के हर इख्तलाफ में मैंने फैसल एक हस्ती को बनाया है, नामे नामी इसमें ग्रामी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकते, हर झगड़े में आपके पास फैसला करवाएं, फैसला करवाने के बाद अगर फैसला मान भी लें फिर भी मोमिन नहीं हो सकते। अगली शर्त क्या है, सुम्मा ला यजिदू फी अनफुसिहिम हरजम मिम्मा कदैत। आप जो फैसला इरशाद फरमा दें, आपकी हदीस से जो झगड़े का हल मिल जाए, उस हल को पाने के बाद दिल के अंदर साड़ा, दिल के अंदर तंगी होती है नहीं होती, दाढ़ी किसी को, भाई दाढ़ी सुन्नत रसूल है रख लीजिए, अल्लाह के नबी का हुक्म है जी, उन साहब वो आपने इतना डराया, इतनी हदीसें सुनाई, मैंने दाढ़ी रख तो ली लेकिन चुभती बड़ी है, दाढ़ी रख तो ली डर डर के हदीसें सुन सुन के, लेकिन भला दाढ़ी वाला आदमी भी जेंटलमैन हो सकता है, पहले मैं जाता था सलूट हो, सर क्या हाल है, सर आप ठीक है, मौलजा क्या हाल है, मौलजा ठीक हो, सूफी साहब रास्ता छोड़ दो, मुलवाना साहब साइड पे, मुल्ला जी इधर हो जाएं, थोड़ी सी दार चार बाल सफेद हुए, बाबा जी एनू हो जो, वो अच्छा भला सर से बाबा हो गया, तो दाढ़ी रखने के बाद दिल में मुतमईन नहीं है। सुम ला यजिदू फी अनफुसिहिम हरजम मिम्मा कदैत। आप जो फैसला करते दिल से सुकून, नबी की हदीस है, सारी कायनात को छोड़ दूंगा, मोहम्मद से रिश्ता नहीं तोड़ूंगा। अरे कलमा पढ़ के प्यारे नबी की गुलामी में आए थे, माँ उठ के रेत में लेटी थी और कहा था या तो मैं रेत में लेटे लेटे मर जाऊंगी या मोहम्मद करीम से रिश्ता तोड़ दिया। जब मुकाबला हुआ, टाकरा हुआ प्यारे नबी का माँ की मोहब्बत से, जवाब में कहा माँ तू एक है। मंगेतर का फोन सुन के शेव कर देने वालो, जी आपसे शादी मंजूर तो है लेकिन चिकने के साथ रहना है, मुल्ला के साथ नहीं। जी मौलवी साहब बात आपकी सारी ठीक है, मैं दाढ़ी रखने के लिए तैयार हूँ, बुड्ढी नहीं मानती, मैं अल्लाह का वास्ता देके आपसे सवाल करता हूँ, जो औरत आपके घर में आके सबसे पहले मोहम्मद की सुन्नत को कत्ल करने पे तैयार होती है, इसकी खोख से जो बच्चे परवान चढ़ेंगे वो खालिद इब्ने वलीद की सीरत पे चलेंगे या हाय जमालों वाले बनेंगे? फैसला खुद करना, लड़की लाना घर में, सिर्फ बीवी शादी करके ले आना कोई बड़ी बात नहीं है,
एक बाप ने अपनी औलाद से कहा, बच्चों मैंने तुम्हारी पैदाइश से पहले तुम पे एहसान किया, पैदाइश के बाद एहसान किया। बच्चों ने कहा, बाबा समझ आता है कि आपने पैदाइश के बाद हम पे एहसान किया, पैदाइश से पहले एहसान कैसे किया? कहा, तुम्हारी माँ मैंने एक मोमिना नेक औरत तलाश की थी, जो नबी की सुन्नत की दुश्मन है, उसकी गोद से इब्ने तैमिया पैदा होंगे, इब्ने कय्यम परवान चढ़ेंगे, मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब परवान चढ़ेंगे, कौन परवान चढ़ेगा? वहां नाचने और गाने वाले ही आएंगे ना, जिसको मुस्तफा का दिया हुआ चेहरा ही पसंद नहीं। ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت, जो रसूल फैसला कर दे उस पे कोई तंगी ना हो, ويسلموا تسليما, खुले चेहरे के साथ। प्यारे नबी की हदीस जी, जहां हुक्म मोहम्मद होगा हमारी गर्दन झुक जाएगी। जो इस तरह करने वाला है वो मोमिन बन जाता है। आइए हम आपको सुनाते हैं प्यारे हबीब कौन थे, प्यारे हबीब का मकाम क्या था। दुनिया वालों की इज्जत करते रहो, लेकिन उनकी अताअत के दामन से निकल आओ और मुस्तफा के दामन से लग जाओ। रब्बे मोहम्मद की कसम, जो मुस्तफा के दामन से चिपट जाता है उसकी जिंदगी कैसी हो जाती है। खदीजा खाना लेके जा रही है, प्यारे नबी की घर पे अभी पहुंची नहीं है, आसमान से जिब्राइल पहले उतर आया है और आकर कहता है, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खदीजा आ रही है, खदीजा को इसके अल्लाह का सलाम कहना, खदीजा को जिब्राइल का सलाम कहना, खदीजा को सुनाना अल्लाह ने तेरे लिए जन्नत में मोती का महल बना दिया है। कैसे बना था ये? सहाबी कहते हैं, कुरान पढ़ता हूँ घोड़ा भिगकता है, खामोश हो जाता हूँ घोड़ा आराम से ठहर जाता है। कहा, प्यारे साथी, ऐ प्यारे सहाबी, तू कुरान पढ़ता था, तेरी तलावत को सुनने के लिए आसमान के मलाइका उतरे हुए थे। कैसे मिला था ये मकाम? मुस्तफा की जिंदगी को अपनी जिंदगी में उतारा, एक एक कदम पे रुक रुक कर सोचा, प्यारे हबीब का हुक्म क्या है, प्यारे रसूल की हदीस क्या है। आओ मैं बताता हूँ प्यारे नबी कौन हैं, इस दीन इस्लाम को पहुंचाने वाले प्यारे रसूल हैं। कुरान कहता है, या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक, ऐ प्यारे नबी, ऐ प्यारे रसूल, लोगों तक पहुंचा दीजिए जो अल्लाह ने आप पे उतारा है। मोहम्मद करीम किताब व हिकमत के मुअल्लिम, तालीम देने वाले, कुरान उनकी शान बयान करता है, उनका मकाम बताता है। यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताबा वल हिकमा, प्यारे हबीब वो अजीम हस्ती है जो लोगों पे कुरान हकीम की आयात पढ़ते हैं, उनको किताब और हिकमत का दरस देते हैं, उनका तज़किया नफ्स करते हैं। ये शान मुस्तफ़ा है जो किसी और को हासिल नहीं है, ये मकाम मुस्तफ़ा है जो किसी और के दामन में नहीं है, ये किसी और की अजमत नहीं है जो अल्लाह अपने प्यारे हबीब की बयान करता है। आप हलाल और हराम बयान करने वाले, अशिया के बारे में बताने वाले, ये हलाल है ये हराम है, ये आपके मनसब में दाखिल है। कुरान बताता है, वयहिल्लु लहुम तय्यिबात, मालिक के हुक्म से प्यारे रसूल चीजों को हलाल करार देते, ये हलाल है वो हलाल है जिसको मेरे रसूल अलैहि सलातु वसलाम ने बयान कर दिया। वयुहर्रिमु अलैहिमुल खबाइस, और अल्लाह के प्यारे हबीब खबीस चीजों को हराम करार देते। तैयब और खबीस, इसका एक फर्क एक मिनट में आपको समझा दूं। अच्छा, आप मस्जिद में जाते हैं, कोई मस्जिद में आपको दूध दे गिलास, पी लोगे? बोलो, मस्जिद में दूध मिले पी लोगे? अफतारी में मस्जिद में कबसा मिलता है तो खा लेते हो, क्यों? मस्जिद तैयब है और दूध कबसा खाना तैयब है। तैयब चीज को तैयब जगह पे खाया जा सकता है, तैयब चीज को खबीस जगह पे, खबीस चीज को तैयब जगह पे नहीं खा सकते। मिसाल सामने रखना, मैंने आपको मसला समझाना है। मस्जिद में जब आते हैं, अल्लाह हिदायत दे हम सब भाइयों को, बीड़ा खाने वाले, सिगरेट पीने वाले, उनका सिगरेट की डबिया कहाँ होती है? जूती के अंदर ना। मस्जिद के वड़न तो पहले बूट छुपा देते हैं, फिर मस्जिद में आता। अच्छा, किसी को कहे जाए, ये मस्जिद है, आप इसमें शीशा पी लें, हुक्का पी लें, सिगरेट पी लें, पान खा लें, बीड़ा खा लें, कोई खाएगा? जी क्यों? मस्जिद तैयब है और दुकान खबीस है, मस्जिद तैयब है, दुकान खबीस है, कोई बंदा मस्जिद में बैठकर सिगरेट नहीं पिएगा। अच्छा, आप किसी के घर मेहमान जाएं, टाइम थोड़ा हो, फ्लाइट निकलती हो, वो आप एक बिरयानी, हैदराबादी बिरयानी बना के उसमें चम्मच लगा के चटनी डाल के खट्टा डाल के आपको दे कि साहब आप वॉशरूम जा रहे हैं, टाइम थोड़ा है, अंदर ही खा के बाहर निकल आया जाए, दोनों काम मुका ले, करोगे? खाओगे नहीं, क्यों? बिरयानी तैयब है, हमाम खबीस है, हमाम खबीस है ना, तो हमाम में बैठते क्या करते हैं? बैठे और उसके बाद करते हो या नहीं? हमाम में सिगरेट पीते हो या नहीं? हमाम के अंदर खान साहब चूंडी बना के वीडियो रखते हैं या नहीं रखते हो? हमाम खबीस, दुकान खबीस, मस्जिद तैयब, हलीब तैयब, मस्जिद तैयब, कबसा तैयब, मस्जिद में कबसा खाया जा सकता है। तो रसूल क्या कहते हैं? प्यारे हबीब की शान क्या है? मालिक फरमाता है, वयुहर्रिमु अलैहिमुल खबाइस,
खबीस हराम, सिगरेट हराम, दुकान हराम, शीशा हराम, बीड़ा नस्वार पत्ती वाला पान हराम, दलील देने की जरूरत? कुछ लोग आप कुरान में दिखाएं दुकान का नाम, भाई अल्लाह इसको खबीस दे रहा है और तुम दुकान को हमाम में पीते हो, खाते हो, बीड़ा रखते हो, पान की पुचकारियां मारते हो, तो माना ये हुआ खबीस को खबीस जगह पे ही इस्तेमाल किया जा सकता है। प्यारे हबीब वो अजीम हस्ती हैं जिनकी जिंदगी उसवा हसना है हमारे लिए। कुरान कहता है लकद कान लकुम फी रसूलिल्लाह उसवतुन हसना, तुम्हारे लिए जिंदगी के हर शोबे के अंदर मोहम्मद करीम उसवा हसना है। कोई इमाम है मस्जिद रसूल के इमाम को देखे, कोई खामिंद है आयशा के खामिंद को देखे, कोई बेटा है आमना के लाल को देखे, कोई कोई ताजर है खदीजा के ताजर को देखे, कोई काजी है मक्के के अंदर अहले ईमान के दरमियान फैसले करने वाले काजी को देखे, कोई अपनी दुनिया का सल्तनत का बादशाहत का रहबर और रहनुमा है तो आए मदीने की पहली इस्लामी सल्तनत के रहनुमा को देखे। जिंदगी का वो कौन सा शोबा है जिस शोबे में मोहम्मद करीब मीनार नूर बन के ना, अरे हम रसूल को क्यों छोड़े, प्यारे नबी से दामन क्यों तोड़े, किसी और को तलाश क्यों करें? अल्लाह ने हमारी गोद में हीरा दिया है और उससे प्यारा कोई पैदा हुआ ही नहीं है। उस्वाए हसना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप पर ईमान लाना, आपकी इत्तबा करना अहले दुनिया पर वाजिब है, कायनात पे वाजिब है। कुरान कहता है फआमिनु बिल्लाहि व रसूली, ईमान लाओ अल्लाह पर, व रसूलिही, और ईमान लाओ मोहम्मद रसूलुल्लाह अल्लाह के प्यारे रसूल पर। प्यारे हबीब अलैहि सलातु व सलाम, आपसे मोहब्बत करना, आपसे मोहब्बत करना, आपकी तबाह करना गुनाहों को माफ करवा देने का तरीका है। कुरान हकीम के एक अंदाज में गौर कीजिए, कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिउनी। एकाश एकाश ये आयत आज उम्मत के लिए मीनारे नूर बन जाए और इस आयत को हम अपनी जिंदगी में उतार लें। कुल नबी इनसे कहो क़यामत तक आने वाले आखिरी इंसान को सुनाओ, इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह, तुम चाहते हो अल्लाह से मोहब्बत करना, तुम चाहते हो अल्लाह से प्यार करना, तुम चाहते हो अल्लाह से अपनी मोहब्बत के दर्जात को बुलंद करना, तो सुनो फत्तबिउनी फत्तबिउनी। हस्ती एक है अल्लाह की मोहब्बत की मिफ्ताह सिर्फ मदीने के ताजदार मोहम्मद रसूलुल्लाह के पास है। फत्तबिउनी मोहम्मद के पीछे चलो अलैहि सलातु वस्सलाम। नमाज मोहम्मदी, हज मोहम्मदी, जिहाद मोहम्मदी, तलाक मोहम्मदी, निकाह मोहम्मदी, अमल मोहम्मदी, सूरत मोहम्मदी, सीरत मोहम्मदी, अखलाक मोहम्मदी, किरदार मोहम्मदी, एक एक मसले में मोहम्मदियत को अपना लो। सिबगत अल्लाह वमन अहसनु मिन अल्लाह सिबगा, अल्लाह के रंग को गालिब कर लो और अल्लाह के रंग से प्यारा रंग किसका हो सकता है? अगर तुम चाहते हो अल्लाह से मोहब्बत करना, फत्तबिउनी अहदीस रसूल को अपने लिए आइडियल समझो। नतीजा क्या निकलेगा, रिजल्ट क्या निकलेगा? प्यारे हबीब के अहदीस को मानने से युहिब्बुकुमुल्लाह, पहले तुम चाहते थे अल्लाह से मोहब्बत हो जाए, फिर अल्लाह तुम्हें अपना महबूब बना लेगा, फिर अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा। प्यारे हबीब की शान ये है, जो रसूल दे दे वो लेना लाजिम, जिससे रोक दे उससे रुकना लाजिम। वमा आताकुमुर रसूल फखुदू वमा नहाकुम अन्हु फंतहू, जो रसूल दे वो ले लो, जिससे रसूल रोक दे उससे रुक जाओ, जो रसूल दे वो ले लो, जो रसूल रोक दे उससे रुक जाओ। ये मकाम, ये शान, ये इज्जत सिर्फ मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है, किसी और की? अजीब बात तो ठीक है, लेकिन शाह साहब कहते हैं ऐसे नहीं करना, पीर साहब कहते हैं ऐसे नहीं करना। अरे हमें कुरान ने सिर्फ एक के दामन से चिमटाया है और उसका नाम है नामी इसमे गरामी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। प्यारे हबीब वो हस्ती है कि आपसे जुड़ेंगे तो हिदायत मिलेगी, आपसे वाबस्ता होंगे तो हिदायत मिलेगी। मालिक क्या फरमाता है, मैं युतीउर रसूल फकद अता अल्लाह, जिसने मोहम्मद अलैहि सलाम की अतात की सुनो वो हकीकत में रब की अतात कर रहा है। जो मोहम्मद के पीछे चल रहा है वो अल्लाह के रास्ते पे आ रहा है, सिरात मुस्तकीम पे चल रहा है। आइए देखिए प्यारे हबीब के अस्हाब ने आपके कैसे तमा की। बुखारी और मुस्लिम में सैयदना अनस से रिवायत है, फरमाते हैं मैं अबू तलहा के घर में लोगों को शराब पिला रहा था, शराब का साकी था, बाहर आवाज देने वाले ने आवाज दी कि अल्लाह ने शराब को हराम कर दिया, मोहम्मद करीम अलैहि सलातु वस्सलाम की तरफ से मनादी हुई, शराब आज के बाद हराम है। वो जो सदियों से शराब पीते थे,
वो जो साल हा साल से शराब के रसिया थे, पर्दा समाअत से ये जुमला टकराया कि अल्लाह के नबी ने शराब को हराम कर दिया, जिसके हाथ में था उसने जाम गिरा दिया, जिसके मुंह में थी उसने कुल्ली कर दी, जो पी चुका था वो हलक में उंगलियां मार के उल्टिए कर दिए, जिसके पास मटके थे उन्होंने मदीने की गलियों में मटके पटक दिए, तोड़ दिए, कहा शराब ऐसे बह रही थी जैसे गलियों के अंदर बहती है। नबी की एक हदीस आई, सर झुक गया, इधर हुक्म मुहम्मद हो इधर गर्दन झुक जाती हो, इसका नाम इत्तबा है, अबू दाऊद में है। प्यारे हबीब मोहम्मद करीम फिदा हो अबी व उम्मी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर निकले मस्जिद से, सहाबा और सहाबियात को रास्ते के अंदर इकट्ठे चलते हुए देखा, प्यारे नबी अलैहि सलातु वसलाम नाराज हुए और कहा औरतों तुम्हें रास्ते के दरमियान में चलने का हक नहीं है, औरतों को रास्ते के दरमियान में चलने का हक नहीं, तुम दीवारों और किनारों से लग के चला करो। रावी हदीस कहता है फिर औरतें इस तरह दीवारों और किनारों से लग के चलती कि उनकी ओढ़नियां दीवारों के पत्थरों में अटक जाया करती थी। आज किसी को कहा जाए बहन देवर से पर्दा, जेठ से पर्दा, जी आप नहीं समझते, पर्दा तो आंख का होता है, दिल का पर्दा होता है, मौलवियों की बनाई हुई बातें हैं। अगर दिल का पर्दा होता मोहम्मद करीम की सहाबियात ये ओढ़नी है ओढ़ती, आपने तो मस्जिद से निकलने वाली ईमान के आला तरीन मकाम पे फाइज सहाबियात और सहाबा के इख्तलात को बर्दाश्त नहीं कहा किया और गली में उनके रास्ते अलग कर दिए। ये शान था, ये मकाम थी, ये प्यारी हबीब की हस्ती की तारीफें थी जो अल्लाह के कलाम और प्यारे हबीब की अहादीस और सहाबा की जिंदगी से हमें मिली। आप खुतबा इरशाद फरमा रहे, आपने कहा बैठ जाओ, एक सहाबी मस्जिद से बाहर थे वहीं बैठ गए, आपको सहाबा ने खबर दी कि आपके वो साथी तो बाहर ही बैठ गए, आपने कहा अल्लाह तेरी हिर्स में और इजाफा करे, मैंने तुझे नहीं कहा था। सहाबी के जज्बात को जुबान हाल से पुकारा जाए तो क्या कहेंगे, कहे अल्लाह के नबी आपने मुझे तो नहीं कहा था लेकिन मेरे कान में आवाज आई थी बैठ जाओ, और जब मोहम्मद कहें बैठ जाओ तो खड़ा हुआ नहीं जा सकता। ये ईमान है लोगों, अल्लाह के लिए अपने घरों में इस रंग को गालिब करो, आज इस मजलिस में उठने से पहले अहद करके उठो, जिंदगी में अगर कभी मोहम्मद करीम की हदीस आएगी मेरे बाप से टकराए, मेरी माँ से टकराए, मेरी बिरादरी कौम कबीले हजरत शेख मुर्शिद से टकराए, मैं सबसे बेवफाई कर सकता हूँ मोहम्मद करीम से बेवफाई। अरे तुम सो जाते हो, तुम्हारे आका की रातों का हाल मैं तुम्हें बताऊं, तुम रात को नींदे करते हो, आराम से सो जाते हो, तुम सोते थे, प्यारे नबी अलैहि सलातु वस्सलाम के दौर में सहाबा कराम आराम करते, उम्मत मुस्तफा आराम करती। सैयदा फरमाती हैं मैं बिस्तर को टटोलती, सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा मोमिनों की माँ आयशा, और जो आयशा को अपनी माँ नहीं समझता हम उसको मोमिन नहीं जानते, मोमिनों की माँ आयशा फरमाती है बिस्तर टटोला मुस्तफा को ना पाया, बाहर निकली देखती हूँ प्यारे हबीब कब्रिस्तान में खड़े हैं, बकी के अंदर खड़े हैं, उम्मत सो रही है, मुस्तफा के हाथ उठे हुए हैं, क्या कह रही है प्यारे नबी की जुबान से आवाज क्या निकल, उम्मती उम्मती अल्लाह मेरी उम्मत को माफ कर दे, अल्लाह मेरी उम्मत को माफ कर दे जो तुम्हारे लिए रातों को जागते रहे, तुम्हारे प्यारे नबी तो वैसे ही मासूम अनिल खता हर तरह की गुनाहों से पाक अल्लाह की तरफ से हिफाजत में अल्लाह की मोहम्मद करीम, लेकिन रातों को रोना किसके लिए था, उम्मत के लिए, आपके आंसू किसके लिए थे, उम्मत के लिए। जब हमने ये सारे मकाम को समझा तो आओ आखिरी बात कह के अपनी बात को खत्म करता हूं, हमारी जिम्मेदारी क्या है प्यारे नबी का, हमारे ऊपर हक क्या है, उस जिम्मेदारी को समझिए। सबसे बड़ी जिम्मेदारी ये है मोहम्मद करीम से मोहब्बत कीजिए, मेरे जुमले को ना भुलाना, जिस दिल में मोहम्मद की मोहब्बत नहीं है उस दिल में ईमान, उस दिल में ईमान, प्यारे नबी से मोहब्बत करना वाजिब है, और जो दिल मोहब्बत मुस्तफा से खाली है वो ईमान से खाली है। एक सहाबी आए थे, अल्लाह के नबी क्यामत कब आएगी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा क्या तैयारी की है क्यामत की, क्यामत का सवाल करने वाले तैयारी क्या है, कहा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई खास तैयारी तो नहीं, हाँ एक अमल है, मैं अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करता हूँ, मैं अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करता हूँ। प्यारे हबीब अलैहि सलातु वस्सलाम ने फरमाया मुबारक हो तू जिससे मोहब्बत करता है जन्नत में उसी का साथी होगा। ऐ अल्लाह तुझे तेरे प्यारे नामों का वास्ता है, हम जितने बैठे हैं हम सबको मोहम्मद का पड़ोसी बना देना। जिससे मोहब्बत होती है उसके पीछे चला जाता है या नहीं, प्यारे नबी की तो क्या मिसाल बयान की जा सकती है। आपको आज की दुनिया की मिसाल दूं, ये पिछले दिनों में यूरोप के टूर से आया पिछले महीने, तो फ्लाइट में मेरे साथ एक
इंडिया के सिख सरदार जी की सीट थी, वो बैठा हुआ था, तो उसकी पेंट कई जगह से फटी हुई थी, घुटनों के ऊपर से कई जगह से फटी। मैं बहुत देर तक परेशान रहा कि बेचारा कोई इमरजेंसी में निकला है, पेंट भी नहीं बदल सका। मुझे फिर अचानक ख्याल आया कोई फैशन ना चले हुए, तो मैंने उससे पूछा, सरदार जी ये पेंट पाट गई या पाड़ी जे? कहने नहीं मौली साहब, फैशन चल रहा है। किसी फिल्म के हीरो को देखते हैं कि उसके पेंट का गोड्डा पाटा हुआ है तो सुबह उठ के अपना खुद पाड़ लेते हैं। किसी के कान में बाली देखते हैं, को जी भाई आप तो अच्छे भले ही थे, आपने शी वाला काम क्यों शुरू किया? और जी आपको क्या पता, आप तो मौलवी दुनिया के रहने वाले हैं, वो फलां जो है ना हीरो, वो मेरा हीरो है, मेरा आइडियल हीरो है, उसने फलानी फिल्म में बाली पहनी थी। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। जब आपने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, तो क्या कायनात में सबसे आला हीरो हमारे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह नहीं बन गए? बालियां देख के कान छिदवाने वालों, मोहम्मद करीम का चेहरा नजर नहीं आता, आपकी जिंदगी नजर नहीं आती, आपका अखलाक और किरदार नजर नहीं आता, हम क्यों आपकी सीरत से पीछे हट गए? जो मोहब्बत करता है उस रास्ते पे चलता है, उस जैसा बनने की कोशिश करता है। इस मोहब्बत को अपने दिल में पैदा कीजिए, अपनी औलाद को सबक सुनाइए, याद करवाइए अपनी औलाद को सीरत मुस्तफ़ा का दर्स दीजिए, अपनी बीवी को सीरत मुस्तफ़ा का दर्स दीजिए, अपने घर के अंदर सीरत मुस्तफ़ा के दुरूस का एहतमाम कीजिए, कसरत से मोहम्मद करीम पे दुरूद व सलाम पढ़े। जब नाम आए मुहम्मदुर रसूलुल्लाह तो फौरन कहें सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हम क्या करते हैं, नाम सुना मुहम्मद, पेट खड़क है, इतने चुम्मी इतने लाल, ये क्या किया? जो आपको नहीं पता, वो अंगूठों में नूर होता है, नूर नूर, वो नूर का नाम आया तो नूर को चूम लेते हैं। कुरान में है, हदीसे रसूल में है, अबू बकर उमर उस्मान अली तलहा ज़ुबैर ने किया है। जी नहीं, उन्होंने तो नहीं किया है, तो मेड इन इंडिया पाकिस्तान, लेकिन है बड़ा अच्छा काम। अच्छा जी मान लिया आपकी दलील, मान लीजिए अंगूठों में नूर होता है, इस्तंजा करने लगे नूर किथे जाता है? इसी हाथ से इस्तंजा करते हो, उस वक्त ये नूर गायब हो जाता है। मेड इन इंडिया पाकिस्तान मसलों पे ना चलिए, قال الله وقال الرسول पे रहिए, आपसे मोहब्बत कीजिए, आप पे दुरूद सलाम पढ़िए। जब नबी का नाम आए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो 10 दफा सुबह दुरूद पढ़ ले, 10 दफा शाम को दुरूद पढ़ ले, हो सकता है क़यामत के दिन आपको मोहम्मद की शफाअत नसीब हो जाए, अगर ईमान पल्ले में है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इंसानियत को रसूलुल्लाह का तआरुफ करवाइए, सीरत मुस्तफा पे किताब, कैसेट, सीडी, पंपलेट बांटिए। अल्लाह जजाए खैर दे ये मुल्तका रमदानी करवाने वालों को, अल्लाह इनके मसूल इनको जजाए खैर दे और इनको और मजीद खैर के काम करने की तौफीक अता फरमाए। लोगों को लाइए इन अल्लाह के जिक्र के हलकात में, मुस्तफा अलैहि सलातु वस्सलाम की सीरत के हलकात में, और खुद भी कोशिश कीजिए प्यारे नबी पे की सीरत मुबारक पे लिखी हुई किताबों को, कैसेटों को, सीडियों को बांटिए, लोगों को बताइए हमारे रसूल रहमतों वाले रसूल थे, हमारे रसूल का दर्स ये था, हमारे हबीब का पैगाम ये था, अल्लाह के नबी अलैहि सलातु वस्सलाम का तआरुफ करवाइए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे अहम काम इस दुनिया में जो करके गए, सारी जिंदगी जिसमें आपने गुजारी वो क्या थी? इंसानों को इंसानों की इबादत से निकाल के इंसानों के रब की इबादत पे लाना, ये प्यारे नबी का सबसे बड़ा हम और गम था। आप शिर्क को बर्दाश्त नहीं करते थे, पत्थरों के सामने झुकी हुई इंसानियत को देख के आपके दिल के अंदर दुख और गम का समंदर उबलता था। आपने सैयदा खदीजा से कहा था, खदीजा अल्लाह की कसम मैं कभी लात की इबादत नहीं करूंगा, मैं कभी उज्जा की इबादत नहीं करूंगा। आप बुतों की इबादत से पाक माशरा चाहते थे, यही दावत देते रहे, इसी तरफ कौम को बुलाते रहे, कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह का आवाजा लगाते रहे, प्यारे हबीब अलैहि सलातु वस्सलाम को ताइफ में पत्थर पड़े, आपने सब्र किया, आपकी बेटियों को तलाक मिली, आपने सब्र किया, आपको मक्का छोड़ना पड़ा, आपको ने सबर किया, ओहद में माथा मुबारक फटा, दंडान मुबारक शहीद हुए, आपने सबर किया, आपके जिस्म में अथर पे ऊंट की ओचड़ी फेंकी गई, आपने सबर किया, आपके गले में चादर डाल के बल दिए गए, मुस्तफा की मुबारक आंखें उबल पड़ी, आपने सबर किया, सारे जुल्म को बर्दाश्त किया, लेकिन शिर्क के अकबर को बर्दाश्त? قولوا لا اله الا الله, ये मुस्तफा का पैगाम था। लोगों जो मर के कब्र में दफन हो गया, वो दाता नहीं हो सकता, वो से आजम नहीं हो सकता, बरी करने वाला नहीं हो सकता, औलाद देने वाला, रिज़्क देने वाला, शिफा देने वाला, खजाने बांटने वाला नहीं हो सकता, गरीब नवाज़ो बंदा, नवाज़ो बंदा परवर नहीं हो सकता, बल्कि قل هو الله احد, अल्लाह अकेला है, वही दाता है, वही गरीब नवाज़ बंदा, नवाज़ बंदा परवर है, उसकी तरफ लौटो। अल्लाह के प्यारे हबीब ने
लोगों को अल्लाह का दर दिखाया था, तौहीद का दर्स दिया था। आज हमारे ऊपर मोहब्बत मुस्तफा में आकर सबसे बड़ा काम जिम्मेदारी ये आती है, हम अपने दोस्तों को, अपने भाइयों को, अपने पड़ोसियों को, अपने रिश्तेदारों को, कौम को, बस्ती वालों को, शहर वालों को, मुल्क वालों को दावत दें, قولوا لا اله الا الله, दाता अल्लाह है, मुश्किल कुशा अल्लाह है, हाजत रवा अल्लाह है, सजदे अल्लाह के लिए, रुकू अल्लाह के लिए, नजर अल्लाह के लिए, नियाज अल्लाह के लिए, पुकार अल्लाह के लिए। जब कहेंगे या अल्लाह मदद, जब कहेंगे या अल्लाह मदद, जब पुकारेंगे रब्बाना, आवाज लगाएंगे अल्लाहुम्मा, कभी या अली मदद नहीं कहेंगे, कभी या रसूल अल्लाह मदद नहीं कहेंगे, कभी गैरों को नहीं पुकारेंगे। क्यों? रसूल ने अल्लाह को पुकारा, अली ने अल्लाह को पुकारा, वली ने अल्लाह को पुकारा, बुजुर्गों ने अल्लाह को पुकारा। कुरान हमें दरस देता है, وقال ربكم ادعوني, पुकारो उस अल्लाह को, अल्लाह तुम्हारी पुकार को सुनने वाला है। आइए लोगों को गैर अल्लाह की इबादत से निकाल के अल्लाह की तौहीद की तरफ लाए। मोहब्बत रसूल का तकाजा है, जहां मोहम्मद का पसीना गिरा वहां पे खून बहाए। बहाओगे? तैयार हो? हाथ उठा के वादा करो, आज के बाद हमने ला इलाहा इल्लल्लाह की तहरीक को बर्पा करना है, कुल ला इलाहा इल्लल्लाह का वासा लगाना है। मोहम्मद करीम, मन हुआ मोहम्मद, वो प्यारे नबी कौन थे जिन्होंने बुतों के पुजारियों को अल्लाह के दर पे लाके अल्लाह का इबादत गुजार बनाया। तो हमारी जिंदगी का मकसद अल्लाह की तौहीद को फैलाना, हमारी जिंदगी का मकसद ला इलाहा इल्लल्लाह के वासे को बुलंद करना, हमारी जिंदगी का मकसद जिस काम के लिए प्यारे नबी की मुबारक बेटियों को तलाक मिली, जिस काम के लिए नबी पे जुल्म और सितम हुए, हमने भी जिंदा रहना है तो अल्लाह की तौहीद के लिए, मौत आए तो अल्लाह की तौहीद के लिए। अल्लाह से दुआ है, अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ फरमाए, अल्लाह हमारी खताओं को माफ फरमाए, अल्लाह हमारी सियाहकारियों को माफ फरमाए, अल्लाह हमारी गलतियों को माफ फरमाए। ऐ अल्लाह, हम जितने यहाँ बैठे हैं सब तुझसे दुआ करते हैं, मौला हमने दुनिया के अंदर प्यारे हबीब मोहम्मद करीम फिदाहु अबी व उम्मी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के का दीदार नहीं किया, आपके प्यारे जमाने को नहीं पाया, आपकी सोहबत से महरूम रहे। ऐ अल्लाह, ऐ अल्लाह, ऐ अल्लाह, क़यामत के दिन मोहम्मद के झंडे के नीचे छांव अता फरमाना। ऐ अल्लाह, मोहम्मद करीम के झंडे के नीचे छांव अता फरमाना। ऐ अल्लाह, प्यारे हबीब के प्यारे हाथों से हौदे कोसर का पानी अता फरमाना, जिसको पीने के बाद कभी प्यास नहीं लगेगी। ऐ अल्लाह, प्यारे हबीब के साथ जन्नतुल फिरदौस में इकट्ठा फरमाना। ऐ अल्लाह, जब अहले जन्नत जन्नत में चले जाएंगे, जन्नत के मकाम पे फाइज हो जाएंगे, अल्लाह जन्नत की सबसे बड़ी नेमत, अल्लाह जन्नत की सबसे बड़ी नेमत तेरे प्यारे चेहरे का दीदार है। अल्लाह, ऐ अल्लाह, हम जितने बैठे हैं सबको अपने प्यारे चेहरे के दीदार की लज्जत अता फरमाना। ऐ अल्लाह, अपने चेहरे के दीदार की लज्जत अता फरमाना। ऐ अल्लाह, जिंदा रखना ईमान पे रखना। ऐ अल्लाह, जिंदा रखना तौहीद पे रखना। ऐ अल्लाह, जिंदा रखना मोहम्मद करीम की मोहब्बत पे रखना, अस्हाब मोहम्मद की मोहब्बत पे रखना। ऐ अल्लाह, हम तुझे गवाह बनाकर कहते हैं, हम अबू बकर से, उमर से, उस्मान से, अली से, तलहा और जुबैर से, मुआविया अबू सुफयान से, ऐ अल्लाह, हम तेरे नबी के अस्हाब से मोहब्बत करते हैं। ऐ अल्लाह, तेरे नबी के अहले बैत से मोहब्बत करते हैं, खदीजा से मोहब्बत करते हैं, ऐ अल्लाह, फातिमा से मोहब्बत करते हैं, अली से मोहब्बत करते हैं, हसन हुसैन की मोहब्बत हमारी रूह के अंदर उतरी हुई है। अल्लाह, हमें जन्नत में अस्हाब मुस्तफा का पड़ोसी बनाना, अहले बैत मुस्तफा का पड़ोसी बनाना। जिंदा रखना ईमान पे रखना, जिंदा रखना ईमान पे रखना, जिंदा रखना तौहीद पे रखना। मौत देना, मौत देना अपने रास्ते में तौहीद की दावत देते हुए, शहादत की मौत देना। इधर हमारी रूह निकल रही हो, इधर हमारी जुबान से ला इलाहा इल्लल्लाह का तराना निकल रहा हो, मरे और तेरी जन्नत के मेहमान बन जाएं। अकुलु कौली हाजा वस्तगफिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तगफिरूहु इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम। جزاك الله خير الجزاء। خواتین و حضرات, وقت کی قلت کی وجہ سے ہم آپ حضرات سے معذرت چاہتے ہیں کہ زیادہ سوالات ہم نہیں لے سکتے, صرف دو سوالات کی گنجائش ہے, ایک حضرات میں سے اور ایک خواتین میں سے۔ ہم گزارش کریں گے کہ اگر آپ حضرات میں کوئی اگر نون مسلم کوئی غیر مسلم بھائی یہاں موجود ہیں تو پہلے ان سے سوال لیا جائے تاکہ
ताकि हम उनके उनको जो है सही तरह से जवाब देकर उनको हम मुतमईन कर सकें। तो सबसे पहले गैर मुस्लिम हजरात से गुजारिश है कि अपना सवाल पेश करें, कोई भी अगर गैर मुस्लिम हो तो हमारे वॉलंटियर्स उन तक जो है माइक को पहुंचाएं। माइक मौजूद है, कोई सवाल नहीं है किसी का भी? हाँ, आपका नाम क्या है भाई? देखिए उनके तक माइक पहुंचाइए। अगर कोई गैर मुस्लिम साथी हो यहाँ तो पहले उनसे गुजारिश की जाती है कि वो सवाल वो करें पहले। हाँ, लिख के दे दे, वरना लिख के दे दे, हम जो है पढ़ देंगे। इसी तरह खवातीन में वहां से पहुंचाना यहाँ वो होगा, खवातीन चाहें तो वहां से सवाल कर लें या फिर लिख के भेज दें यहाँ पर सवाल अपना। इसके अलावा जब तक के ये सवाल नहीं पहुंचता, एक दो जरूरी ऐलानात हैं। कुन दाइन यानी दाई बन जाइए और दाई हो जाइए के उन्वान के तहत जो है एक बाहर स्टॉल्स में बुक्स रखी गई हैं, किताबें हैं, दीनी बुनियादी किताबें, ताकि आप उन्हें लेकर मुख्तलिफ जबानों में गैर मुस्लिम ख्वातीन व हजरात तक पहुंचा सकते हैं और लोगों को दीन मुहम्मदी से मुतारिफ करवा सकते हैं। तो आप हजरात से गुजारिश है कि जाते हुए अपने अपने जरूरत के मुताबिक जिस दिन को देना है उनको अभी याद कर लें और उनके मुताबिक आप जो है उन्हें किताबें आप वहां से कलेक्ट करें और ले जाके लोगों तक पहुंचाएं। सवाल के लिए कोई तैयार है? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मेरा नाम मोहम्मद रजा इमाम है, मैं इंडिया बिहार से हूँ। एक्चुअली मैं अमूमन शेख राशिद साहब, अगर आप किन्हीं को, मेरे यहाँ बहुत ज़्यादा मज़ार प्रस्ती है, वहाँ पे अगर उनसे कहिए कि भाई आप मज़ार की क्यों पूजा करते हैं, तो वो कहते हैं कि भाई छत पे चढ़ने के लिए सीढ़ी की ज़रूरत होती है। तो ये अमूमन ये सवाल का जवाब मिलता है, तो इसके लिए हज़रत कुछ बताएं इस मौजू पे। तफसील से तो हमारी एक डीवीडी मौजूद है, क्या दुआ वसीले के बगैर कबूल नहीं होती। मुख्तसर ये कि उनकी बात ठीक है, छत पे चढ़ने के लिए सीढ़ी की जरूरत होती है। मेरे अल्लाह की रहमत, मेरे अल्लाह का फजल इंसान से इतना दूर नहीं है जितनी छत दूर है। छत 20 फुट पे होती है और मेरे अल्लाह की रहमत इंसान की शहरक से भी ज्यादा करीब है। पहली बात तो ये कि अल्लाह ताला के लिए मखलूक की मिसालें नहीं दी जा सकती। लैस कमिथ्लिही शय, कोई छत की मिसाल देता है, कोई कहता जी थानेदार को मिलना हो तो सिपाही नहीं पकड़ना पड़ता, वजीर के पास जाना हो तो MNA साहब नहीं पकड़ने पड़ते। तो ये पहली बात इसलिए गलत है कि ये सब मखलूक की मिसालें हैं, खालिक के लिए नहीं दी जा सकती। अगर इन मिसालों को मान लिया जाए तो हम कहते हैं हाँ, छत पे सीढ़ी की जरूरत है क्योंकि छत 20 फुट पे है और मेरे अल्लाह की रहमत इंसान की शहरक से भी ज्यादा करीब है। थानेदार को मिलने के लिए सिपाही पकड़ना पड़ता है क्योंकि थानेदार का दरवाजा बंद रहता है और मेरे मालिक का दरवाजा खुला रहता है। वो फरमाता है रात के अंधेरों में जैसे उसकी शान के लायक है अपने हाथों को फैलाता है और फरमाता है दिन की रोशनी में गुनाह करने वाले रात को माफी मांग सारे माफ कर दूंगा। दिन को मालिक फिर अपने हाथों को फैलाता है जैसे उसकी शान के लायक है और कहता है अंधेरों में छुप के गुनाह करने वाले सबसे छुप गया, मुझसे तो नहीं छुपा, अब माफी मांग ले माफ कर दूंगा। थानेदार के लिए सिपाही की जरूरत है, क्यों? इसलिए कि सिपाही जाएगा और थानेदार के दिल में मेरे लिए कोई मोहब्बत उजागर करेगा, जी मेरे चाचे का बेटा है, मेरे मामू का बेटा है, मेरा रिश्तेदार है, मेरा फला है। थानेदार के लिए डायरेक्ट मेरे उसके दिल में मेरे लिए मोहब्बत नहीं है। अल्लाह पे कुर्बान जाएं, प्यारे हबीब अलैहिस्सलाम ने देखा है एक औरत का बच्चा गुम गया, वो तलाश करके जब उसे मिला तो छाती से लगाया। आपने पूछा है मेरे सहाबा क्या ये औरत अपने इस बच्चे को आग में गिराएगी? कहा कभी नहीं। कहा अल्लाह अपने बंदों पे इस माँ से ज्यादा मेहरबान है। थानेदार के पास जाने के लिए सिपाही की जरूरत है, क्यों? कि अगर थानेदार मुझे कुछ दे देगा, थानेदार मुझे कुछ दे देगा तो उसके खजाने में से कुछ कमी हो जाएगी। बादशाह कुछ देगा तो बादशाह का लाख दो लाख रुपए तो कम होगा,
मालिक फरमाता है सारी इंसानियत एक मैदान में आ जाए, जिन और इंस अव्वल और आखिर मांगना शुरू कर दें, मैं सबको उनके मुताबिक दे दूं, मेरे खजाने में इतनी कमी नहीं आएगी जितनी सुई को समंदर में डाल के निकाल लो, सुई इतना भी कम नहीं करेगी। बादशाह के पास जाने के लिए वजीर की जरूरत है, इसलिए कि बादशाह वजीर से डरता है, नहीं मानेगा तो वजीर कोई ना कोई उसके खिलाफ साजिश कर देगा। मेरा मालिक किसी से डरता? वो किसी से नहीं डरता। बादशाह के पास जाने के लिए वजीर की इसलिए भी जरूरत है कि कोई बंदा मजबूर होकर काम कर देता है, कोई डर में कर देता है, कोई किसी की मोहब्बत में मजबूर है, कोई किसी के खौफ में मजबूर है। अल्लाह ना किसी से डरता है ना किसी की मोहब्बत में मजबूर है। आखिरी बात कह के इस सवाल को खत्म करते हैं। अच्छा जी, हमने कहा ये मिसाल मान ली कि जरूर बादशाह के पास जाने के लिए वजीर पकड़ना पड़ेगा, अमीर पकड़ना पड़ेगा। आपकी अचानक मुलाकात मनमोहन सिंह साहब से हो जाए दिल्ली में, कहीं खाना खाते हुए आपको रेस्टोरेंट में मिल गए, कहीं होटल में मिल गए, और अल्लाह के लिए आला मिसाल समझाने के लिए आपके दिलो दिमाग में उतारने के लिए बात कहता हूं, आप उनसे वो आपसे कहें जी हाँ जी रजा साहब क्या सवाल है आपका, क्या चाहिए, क्या मांगते हो, तो आप जेब में से फौरन दरखास्त निकालोगे ना, कोई नौकरी दे दो, अमरीका का वीजा लगवा दो, कुछ ही दे दो, कर दोगे ना? या आप ये कहोगे कि नहीं मनमोहन सिंह साहब आप वापस जाएं अपने प्राइम मिनिस्टर हाउस में बैठें, मैं एमएनए के पास जाऊंगा, उसको लूंगा, वजीर को पकड़ूंगा, वजीर को पकड़ने के बाद फिर मैं वास्ते के साथ फिर आऊंगा, मैं माफ करना वहां भी गुस्ताख नहीं हूं, मैं डायरेक्ट नहीं मांग सकता, मैं वास्ते के जरिए होगी आपके पास। वो कहेगा बेवकूफ पागल, तेरे सामने खड़ा हूं, ना एमएलए की जरूरत ना वजीर की जरूरत, मांग, ठीक है। अल्लाह के लिए अला मिसाल लैस कमिथलिही शय, समझाने के लिए मिसाल दी। हदीस में आता है जब रात का आखिरी पहर होता है, मालिक जैसे उसकी शान के लायक है आसमान दुनिया पे नजूर करता है और आवाज गूंजती है कोई, है कोई मांगने वाला, उसको अता किया जाए, बीमार की बीमारी दूर की जाए, गरीब का फकर दूर किया जाए। उस वक्त हम सारे क्या कर रहे होते हैं, सोते पे होने ना, और सुबह साड़ी सुनता कोई नहीं, पीरा नहीं मोड़ता, हमारी नहीं सुनता, बाबा की नहीं मोड़ता। अरे जब अल्लाह सुनता है, आसमान दुनिया पे नजूर फरमाता है, तुम मांगते नहीं हो, और जब मांगने का वक्त होता है तुम्हारे ऊपर नींदें गालिब होती हैं, फिर अल्लाह पे इल्जाम लगाते हो कि अल्लाह नहीं सुनता। अल्लाह अगर नहीं सुनता मां के पेट में आपकी कौन सुनता रहा, माँ की पेट में जो कहते हैं जी लाजमी वसीला जरूरी है, सवाल कीजिए, जब आप माँ की पेट में 9 महीने के कंप्लीट हो गए थे, आपका दिल अंदर नहीं लग रहा था, आपने अल्लाह ताला को किसका वास्ता दिया था कि दुआई है पंचतन पाक की हुन बार कड़ ला अंदरों रज गए, कहा था अब बाहर निकालो, अंदर से बहुत दिल भर गया अंधेरे में रह रहे कि अब दुनिया देखनी है, दुबई देखना है, कहा था अल्लाह ने खुद आपको बाहर निकाला। जब आप बाहर आए, आपने बड़े होकर शेख मुर्शिद डॉक्टर इमाम प्रोफेसर बनना था, लेकिन उस वक्त आपने ना हलवा खा सकते थे, ना कबसा, ना मंदी, ना मबी, ना ब्रोस्ट, ना हैदराबादी टीके, ना बिरयानी नहीं खा सकते थे। माँ की छाती पे दूध किसने चलाया, किसका वास्ता दिया था आपने, किसी का नहीं। आपको रोना किसने सिखाया, किसका वास्ता दिया था, माँ के दिल में मोहब्बत किसने डाली, जो रोटी पकाती भी भाग के अपने रोते हुए बच्चे को चुप कराती है, किसका वास्ता दिया था। आप खिलाते रहे, अल्लाह आपको खिला रहे, पिला रहे, रजा रहे, चल रहे, अल्लाह के लिए आला मिसाल किसी इंसान का बेटा हो जिसको मांगना ना आता, छोटा बच्चा 2 साल का 1.5 साल का, वो उसको केला, केक, जूस, दूध, टॉफी, चॉकलेट देता है ना, दिल में क्या होता है, अल्लाह के लिए आला मिसाल, दिल में क्या होता है, ये बच्चा जब बड़ा होगा तो कहेगा अबू जान बगैर मांगे आप खिलाते रहे, बड़ी मेहरबानी, अबू बंटी चाहिए, अबू चॉकलेट चाहिए, अबू केक चाहिए, अबू आइसक्रीम चाहिए, टू टू बंटी चाहिए, कहते हो ना, कहते हो। जब बच्चा इस काबिल हुआ कि बाप से कह सके कि बगैर मांगे खिलाने वाले बाबा तेरा शुक्रिया और भी दे, अब वो चौराहे में खड़े होकर लोगों के सामने हाथ फैलाए और कहे जी चाचा जी अब्बू नहीं देते, पड़ोसी आप दे दो, अरे भाई तू दे दे, रेडी वाले तू दे दे, अब्बू नहीं देता, उस आएगा क्या कहोगे, जालिम जब मांगना नहीं आता था तेरे मुंह में रात को 12 बजे उठ के फीडर गर्म करके कौन डालता था। अल्लाह के लिए आला मिसाल, माँ के पेट में तो अल्लाह ने खिलाया, माँ के पेट से तो अल्लाह ने निकाला, माँ की छातियों पे दूध अल्लाह ने चलाया, आपके हाथ में ये जोड़ अल्लाह ने बनाया, और ये जोड़ ना होता पानी पी सकते, ये अल्लाह स्टेट बना देता पानी पी सकते, आप मेरे मुंह में, मैं आपके मुंह में मोहताज होते ना एक दूसरे के, डायरेक्ट पानी अपने मुंह में नहीं पी सकते, ये सब कुछ अल्लाह कर रहा है, और अब उस अल्लाह पे इल्जाम लगाते हो, अल्लाह सुनता नहीं है। या अय्युहल इंसान मा गर्रका बिरब्बिकल करीम, अपने करीम रब को छोड़ के क्यों ढेरियों पे गिर गए। अल्लाह हिदायत अता फरमाए, जजाकल्लाह खैर, जजाकल्लाह। माजरत, अब मजीद सवालात की गुंजाइश नहीं है, खवातीन से भी हम कोई सवालात इस वक्त नहीं ले सकते हैं,
एक और ऐलान बाकी रह गया है almultaqa.ae पर आप जो आपके लिए एक सजेशंस ब्लॉक रखा गया है उसमें आप जाके अपने सलाह मशवरे दे सकते हैं ताकि अलमुल्तका रमजानी को और बेहतर बनाने के लिए अगर आपके सजेशंस कामयाब हो जाएंगे इंशाल्लाह आइंदा तो आपको बुलाकर आपको इसके बदले जरूर इनाम दिया जाएगा। अल्लाह ताला आप सबको जजाए खैर दे, इतनी रात तक आप सब आए तशरीफ लाए और अल्लाह और रसूल की बात को सुना। अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला इसको हमारे मीज़ान हसनात में शामिल फरमाए और हम सब की खताओं को माफ़ फरमाए और ये जो मुंतजमीन हैं और तमाम मुल्तका रमदानी के मुआविनीन को सबको अल्लाह ताला सबकी मगफरत फरमाए और सबको जन्नतुल फिरदौस में इकट्ठा फरमाए। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग तशरीफ रखें, कुछ प्राइजेस हैं हमारे पास। मौजरत के साथ आप हजरात तशरीफ रखें, प्राइजेस की अभी डिस्ट्रीब्यूशन होगी जो रोजाना होती है। जिन्होंने इनाम लेना है वो बैठ जाएं, जिनकी नियत नहीं है इनाम लेना है बैठ जाएं, तशरीफ रखें। هنا النور يسطع في الملتقى هنا راحة الروح والملتقى